Hi, this is Professor Mohammad Tufail Chandio. I am Assistant Professor at University of Sinhala Campus Badin, and presently I am talking from the platform of the Paragon Academy Badin. This is a free online teaching course. Today we are moving towards its fifth session. And those students who have joined us in later sessions, I would like to welcome them all and also guide them that how they could be the part of this language learning system. We are using this Facebook page. It is free, anybody can join it, like it, and data, the videos are available there. And in the map, besides that, we are also using Google Classroom, and the name of the Google Classroom is Mohammad Tufail Chandio, Paragon Academy Badin. And the class key, which is necessary, and class key is already available on the Facebook page, Paragon Academy. And on this Facebook page, you can note down the key to get involved in the class, and there, whatever material I am teaching here, these art slides and all material is available there. So this will help you that if anything you feel or you miss during class session, you can easily confirm it, verify it, and just rectify if there's error, because sometime students, they mention that the slides go blurry. The reason is that it depends on this network you are using. Okay, if your network service is not good at your side, then also the slides may be like that. But you don't depend on that, okay? You just go and download, load the slides, and they will help you. So this way, we will go on during this, and today, this is our fifth session. And if you are listening me well and everything is going well, kindly just those, Narayan Das is there, Haresh Kumar is there, Askar Ali is there. Kindly, if you give me that everything is okay and you are listening me properly, we should proceed further. Thank you. Thank you very much. Okay. Thank you, Saifullah, and thank you, Sikandar. Okay. Everything is okay. Thank you. All is well. Okay. Ali Mom and Mary. Thank you very much, Ali. Thank you, everybody. So, let us connect today's class in our previous classes. What did we learn in our previous class? That language is a source of communication. And we use this language, we learn any whatever the language we learn, that is only to source to communicate our ideas, our questions, our feelings and emotions. Then we talked about that language is a different skills, four skills: listening, speaking, reading, writing. Two are input skills and two are output skills. And when you go initially you go to input skills, that is the listening and the reading, then we go to output skills. And out of that, okay, you come to certain level when you start to use this language, okay. So input is very important, and again in input you need this, listening is important, give much time to your listening. And when you listen, then again don't listen something difficult, begin with the simple, and slowly, gradually you can move towards the complex areas of listening. And in some of your listening session,
I would compare that material, how could we begin with the simple and how can we lead towards the advanced areas of listening. So they both would help us, okay. After skills, we also talked about that what are the essentials, and in there we talked that we must focus on semantics, that's very important. You need to improve your vocabulary, relevant vocabulary, frequently used vocabulary, formal vocabulary. आप वो वोकैबुलरी सीखें जो फॉर्मल है और जो फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल होने वाले वर्ड्स हैं. वी मस्ट लर्न देम, वी मास्टर देम, बट वी विल नॉट जस्ट लर्न इंडिविजुअल वर्ड्स. ओके, यू नो रिमेंबर ये जो हो गए ऑलरेडी मेंशन के डोंट लर्न इंडिविजुअल वर्ड्स बट लर्न फ्रेजेस. सो फ्रेजेस इन शॉर्ट सेंटेंसेस. ओके, व्हाट्स द डिफरेंस? वर्ड अकेला होता है, वो सिर्फ मीनिंग तक आप महदूद हो जाते हैं, लेकिन फ्रेजेस और शॉर्ट सेंटेंसेस में अंदर उस लफ्ज़ को आप इस्तेमाल करते हैं. देखिए, जब तक किसी वर्ड को आप अपनी लैंग्वेज में इस्तेमाल नहीं कर रहे तब तक वो वर्ड आपको आपका नहीं होगा. सो व्हेन यू यूज दिस वर्ड्स इन योर लैंग्वेज देन दे बिकम वेरी मच पार्ट ऑफ योर रनिंग वोकैबुलरी एंड द मूवमेंट दे बिकम द पार्ट ऑफ रनिंग वोकैबुलरी दे इट बिकम वेरी इजी टू रिटेन देम. उन्हीं उसी वोकैब को रिटेन करना, रिटेन का मतलब है कि वो आपके पास मौजूद हो और मुख्तलफ टाइम पे आप उसको इस्तेमाल कर सकें. सो फॉर दैट रीजन यू नीड टू द रिटेंशन ऑफ दैट वोकैबुलरी इज नेसेसरी, यू नीड अ प्रैक्टिस. ओके, तो फिर अल्टीमेटली आपके पास वही वोकैब जाकर बचती है जो चीज़ आपको के पास मौजूद हो. अब देखिए, कॉम्पिटेंस और परफॉर्मेंस का बड़ा मसला होता है. एक हम लैंग्वेज कॉम्पिटेंस की बात करते हैं, एक परफॉर्मेंस की बात करते हैं. अब देखिए, कॉम्पिटेंस में ये चीज़ें हैं कि आप के पास हो सकता है नॉलेज में कितनी भी चीज़ें हों, लेकिन जब आप परफॉर्म करते हैं तो कितना लैंग्वेज का पार्ट यूज़ कर जाते हैं, कर सकते हैं, दैट इज़ द रियल अचीवमेंट. चुके हैं और वो जो आपकी परफॉर्मेंस है वो तय करती है कि आप इस उस लैंग्वेज को किस हद तक इस्तेमाल कर रहे हैं या कर सकते हैं. तो सेमेंटिक्स के साथ फोनेटिक्स इज इम्पॉर्टेंट, एंड आफ्टर फोनेटिक्स ओके वी आल्सो मूव टूवर्ड्स दिस साउंड ऑफ सेंटिक्स. ओके, तो इन तीन चीज़ों से हम गुजर रहे थे और वहाँ पे फिर पिछली क्लास के अंदर हमने वोकल ऑर्गन की बात की थी. सो लेट अस जस्ट कनेक्ट दिस क्लास एंड वी वुड मूव फॉरवर्ड टू दिस सेशन. ओके, सो well, this was language is just a collection of sounds, okay, and we need that for communication. There is a language of sounds and gestures. We are connected here with the language of a sound. Then the second was, these are four skills what we have talked about, and listening, reading, speaking, writing, to our input, to our output. And input listening is the more important. We must give much time to our listening. Then we talked about L1 and L2, and we mean that in L1 you need to focus only two skills, but in L2 jo bhi dusri zubaan aap seekh rahe ho you need to focus all four skills. So English is not L1 for us, that's L2. So we need to focus on these all four skills. There should be listening, speaking, reading, writing. तीन चीज़ों को तो मैं यहाँ से कवर कर लूँगा, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग. लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग. जहाँ तक स्पीकिंग की बात है तो उसमें मैं आपको यहाँ से इतनी हेल्प नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि मैं आपको स्पीकिंग का एनवायरनमेंट दूँ जो हम क्लास में पैदा करते थे. क्लास में हम ये कि हम ग्रुप बनाकर बोलते थे एक घंटा पूरा पैरागन अकेडमी में, वो हम यहाँ पे नहीं कर सकेंगे. उसके लिए आपको पर्सनली अपने फैमिली में, अपने घर वालों के साथ, बहन भाइयों के साथ बोलना होगा, या फिर जो है ना वो आपको सेल्फ कॉन्वर्सेशन की तरफ जाना होगा, या फिर आप जो टॉक सॉफ्टवेयर है आप उसको डाउनलोड करें और टॉक सॉफ्टवेयर की मदद से आप अपनी जो स्पीकिंग प्रैक्टिस को जो है ना वो कंटिन्यू करें. बट रिमेंबर, अगर आप स्पीकिंग प्रैक्टिस नहीं कर रहे तो बाकी आपके स्किल्स ठीक हो जाएंगे, लेकिन आपको स्पीकिंग में फिर प्रॉब्लम रहेगी. स्पीकिंग की सॉल्यूशन स्पीकिंग खुद है, ठीक है. लिसनिंग की सॉल्यूशन लिसनिंग है. रीडिंग से लिसनिंग आपकी इम्प्रूव नहीं होगी और लिसनिंग से स्पीकिंग जो है ना वो इम्प्रूव नहीं होगी. स्पीकिंग के लिए आपको उस स्किल में इन्वॉल्व होना पड़ेगा. तो देखें, ये डिफरेंट स्किल्स हैं. अगर कोई बाइक चला सकता है तो सम्राट ज़रूरी नहीं कि वो कार भी चला ले. बाइक चलाना एक स्किल है तो कार चलाना एक अलग स्किल है. सो यू जस्ट नीड एवरी स्किल. यू हैव टू गिव टाइम टू एवरी स्किल इक्वली. ओके, सो इन दैट कनेक्शन ओके वी सिंपली नीड टू गिव प्रॉपर फोकस ऑन दीज ऑल फोर स्किल्स.
फिर वी टॉक अबाउट इस एसेंशियल्स ओके सेमेंटिक्स ओके वोकैबुलरी इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके एंड देन वी कम टू फोनेटिक्स इन द केस ऑफ फोनेटिक्स ओके वी नीड टू फोकस ऑन दिस प्रोनंसिएशन लाइक आई लाइक ओके टुडे आई क्योंकि पिछली क्लास में हमें साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था तो वो फिर मैं साउंड का आज कुछ मैनेज किया है तो यू कुड हैव दिस एक्सपोजर टू दिस साउंड ओके मैं ये एक्चुअली कह रहा था अब देखें दिस इज आई ए दिस इज आई एंड वी कॉल इट डे ओके नॉट डे डे say say lay lay may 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 in the same sentence we don't say I'll go but we say go go no number sorry this is number come to down okay this is no Noah's Ark yeah. no no this is no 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 This is so. So. लेकिन जो S A W जिसको हम सा पढ़ते आए this should be so. So. So I saw a dog. I saw a dog. Don't call it sa. L A W W जिसको हम कानून जिसको हम law अक्सर पढ़ते हैं this should be low. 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 L A W low. Don't pronounce it la. Low. Low. Okay. So we simply just focus on that it is low okay and then there was p like that okay even look there's p okay we pronounce it p and when we say use it we call it put okay don't call it put pen and pick okay so p then come to k okay then it should be kill rather than kill jab aap isko kill bolenge na to wo aapki apni language ka sound is pe asar andaaz ho raha you should call it kill come can or even you can use can and kind okay the strong can we have these there are multiple sounds okay we have can or can okay short or strong can again it is k not k okay so is the case with the t okay t time AT&T come here t t T, okay. This is T. T. T, we call it time. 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 Time, okay. Time took. T. T. Took. Took. And this is T. Ten. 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 You see that the T, okay. So these are the common words, okay. Even when I was saying helpless, okay, then I mean this, okay. Helpless. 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 helpless और अक्सर हम क्या करते हैं कि helpless साउंड को लेस पढ़ते हैं ना जहां भी आता है तो हम इसको लेस पढ़ते हैं helpless पढ़ते हैं pronounce it less helpless okay so is the case with this goodness okay don't call it my goodness okay So what the case with this marriage or message? What I was saying that pronounce it message. Message. Look, this is age, not message. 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 Okay. Message. So would be case with language or marriage or passage. जो भी word आकर it family पे खत्म हो रहे थे we simply just use them okay so with the case with the okay this is a short or if you want a strong sound of this thing there is a strong sound okay so when English, British people speak okay they simple call we are coming
But if you want to see a strong sense, again this will be a. So it can be a, but it is never r jo hum pronounce kare na, that's not the part. So may it be this ARE, may it be OUR, that is again same. Don't call it our, call it our people are suffering, our country, so our class, like that. So you could just use this as in that sense, okay. So then there was the case with the month, okay. Look at this. Agreement. So these are different sounds, okay, pronunciations is the matter, So we need to focus on these different sounds of agreement and ment and less, and so come back to our slide, okay. So this is I, day, nai, sa, say, pay, go, now, so, low, pick, pen, put, care, kill, kite, then time, teach, took, okay, then chair, teacher, chair. So is the case with a, that when we say that, look at that, we say, I must again use this dictionary for this particular a. Here, this was a car. Look at this car. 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 Okay, we are pronounced it car. Okay. Car. So when you consider this car, this car word is going to end with a. Okay. And here, ये जो last a पे खत्म हो रहा है, तो last जो भी sound हो, या जो भी word हो, या जो syllable हो. अब car के अंदर एक ही syllable है. Syllable से मेरी मुराद ये कि जब हम उसको pronounce करते हैं, तो कितने sound पैदा होते हैं. अब खा के अंदर एक ही साउंड है, तो ये आकर आ पे खत्म हो रहा है. देखें, ये नहीं पढ़ा जा रहा. खा. सो विट बी केस विद द फादर. लुक एट दिस. ओके, फादर. फादर के अंदर दो सिलेबल है. फादर. जब दो सिलेबल है, तो पहले को देखें फा, और दूसरा जो है द, आकर आ पे खत्म हो रहा है. जब आ पे खत्म हो रहा है, तो हम इसको फादर नहीं कह रहे. वी आर प्रोनाउंसिंग इट फादर. फादर. Father. So in this way, we are simply using it to sound. Okay. Ab, so with we case with mother. Mother. Okay. Mother. Father. Mother. Mother. Father. Mother. Teacher. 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 Look that. Okay. Here we have just okay. नॉर्मली हम क्या कहते हैं, टीचर. टीचर. अब ये जो टे है, इसको ठे कहें, जो चे है उसको छे करें, तो क्या बनेगा, ठी छ छ. और जो आखिर वाला आ है, उसको आप कहें छ छ अ छ ठी छ ठी छ ठी छ. अब देखें, जब आप इसको प्रोनाउंस करेंगे टीचर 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 teacher. Okay, ये Oxford Dictionary आपके सामने जो है हम use कर रहे हैं. तो so this should be teacher rather than teacher. We should pronounce it teacher. In this way you can just cover this a. Okay, अब देखें, ये भी आ पे आकर खत्म हो रहा है. तो पहला rule ये था कि जो भी आ पे खत्म होगा, we will not pronounce a. Number one. अब आते हैं, जब देखें आ के बाद consonant आएगा. Suppose there is a bird. Look, bird. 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 Bird, bird, bird. Okay, girl, G-I-R, girl. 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 Girl को जब हम कह रहे हैं G-I-R-L, तो girl जो लड़की. अब इस girl में आ के बाद क्या आ रहा है, L आ रहा है. तो ये L consonant है. जब भी आ के बाद consonant आ जाएगा, ये R नहीं पढ़ा जाता ना. इसको हम elide कर देते हैं. T
टेक्निकली जब हम नहीं पढ़ते तो हम इसके लिए टर्म यूज करते हैं इलाइड, ELID, ओके, इलाइड कर देना, ओके, जिसको अक्सर तौर पे हम कहते हैं ना, आम तौर पे पढ़ाया जाता है कि ये साइलेंट, ओके, तो ये साइलेंट नहीं होता है एक्चुअली, जो टर्म हम यूज करते हैं इसके लिए टेक्निकल जो टर्म है दैट इज इलाइड, वी इलाइड दैट, ओके, तो लीव आउट अ साउंड ऑफ पार्ट ऑफ वर्ड व्हेन यू आर प्रोनाउंसिंग इट, ओके, ये तकरीबन जिस तरह टी इज ऑफन इलाइड मे बी इलाइड इट, ओके, जिस तरह कुछ लोग ऑफिन के अंदर टी को नहीं पढ़ते, दे कॉल इट ऑफिन, और कुछ लोग पढ़ते भी हैं ऑफ्टन भी कहते हैं, तो जो कहते हैं वो गलत नहीं है, लेकिन हम इसको अक्सर इलाइट कर देते हैं। तो इसमें जो है ना वो तकरीबन जो है ना गर्ल गर्ल लाइज द सिचुएशन सेम गर्ल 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 ओके, सो विल बी केस विद फल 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 ओके फल फल ओके फल ओके, जो ये जिसको हम हीरा कहते हैं पी ई ए आ एल ओके, अभी भी आ के बाद एल है, एल कॉन्सोनेंट है, तो वी कॉल इट फल फल, नॉट परल, जिसको हम अक्सर कहते हैं परल डस्ट, इट्स नॉट परल, दिस इज फल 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 फल, देखिए पे नहीं कह रहा फे कह रहा है फल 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 ओके फल, सो दिस वेयर ओके, यहाँ पे जो ना वो नहीं है, सो केस विल बी केस विद कोट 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 ओके, दिस कोट इज नॉट कोरेट, दिस इज कोट ओके, सो विद बी को इवन केस विद लोड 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 लोड, अब इसको हम कहते हैं लार्ड, माय लार्ड ओके, एल ओ आर डी, हम इसको एक अक्सर पढ़ा जो ना, दिस शुडंट बी लार्ड ओके, दिस शुड बी लोड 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 ओ माय लोड लोड लोड, अच्छा लोड, फिर आप कहते हैं सर जब कोई गाड़ी पे वजन वगैरह होता है हम तो उसको नॉर्मल लोड कहते हैं, वो ओ नहीं है, वो आओ है, आओ, देखिए दो साउंड जहन में रखें, एक ओ का एक आओ, आओ, जो आओ का साउंड है वो वहाँ यूज होता है जब आप एल ओ आई डी यूज करते हैं, तब उसे कहते हैं लाउड लाउड लाउड, इसे हम कहेंगे लोड लाउड लोड लाउड लोड, आओ ओ आओ ओ, तो ये दो साउंड हैं जिसपे हमें जो है ना वो काम करना होगा, इन दोनों की पहचान जो है ना आगे चल के फोनेटिक्स की जब मैं क्लास कंडक्ट करूँगा तो मैं इन दोनों के आपको साइन बताऊँगा कि कहाँ पे ये ओ है और कहाँ पे ये आओ है, विद दैट हेल्प ओके वी कैन आल्सो कवर इट ओके, सो वेल दिस इज व्हाट इज दैट, एंड द थर्ड रूल वाज, अब ये वो सेकंड सिचुएशन थी जब आर के बाद कॉन्सोनेंट आ रहा था, अब जब आर के बाद वायल आएगा तो हम आ को क्लियर प्रोनाउंस करेंगे लाइक ट्रेन ट्रेन, अब देखिए यहाँ पे आ के बाद ए है जो कि वायल है, वी विल प्रोनाउंस इट ट्रेन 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 ट्रेन, सो इज द केस विद फ्रेंड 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 ओके फ्रेंड, सो इज द केस विद ट्रेन ट्रेन ओके ट्रेन, अब देखिए यहाँ पे भी आ के बाद ई है तो वी विल प्रोनाउंस इट ट्रेन ट्रेंड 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 ओके, सो दैट्स रियली इम्पोर्टेंट ओके रिगार्डिंग आ, एंड नाउ कम बैक टू दिस सेशन ओके, सो दिस आई आओ पी के टी छे आ एंड दिस से एंड देन मंच ओके, वी टॉक अबाउट गुडनेस, वी टॉक अबाउट इंटरेस्टेड नॉट डेड विक kid not wicked cricket and biscuit okay our message marriage college knowledge village passage advantage language, या ये जो बी जहाँ पे हम इलाइट करते हैं बॉम छूम इसमें भी नहीं पढ़ा जाता छूम climb dumb thumb, so these are the words okay where you need to improve your pronunciation okay, so you have a good vocabulary well, you have a good pronunciation skill well, then the third thing comes syntax grammar, and we would now we are moving towards that third area as well, and during this course what we will be doing, we will be building up your vocabulary, hum aapke semantics ko discuss kar rahe honge with the help of different jo hai na hum kuch hum clips sunenge kuch hamari jo listening sessions honge usme material kuch hum topics ke through टॉपिक जो हमने कवर करने हैं टॉपिक की एक एक्सक्लूसिव जो है ना वो वर्ड फाइल मैंने अपलोड कर दी है, वो टॉपिक हमारा साथ देंगे अपनी वोकैब को डेवलप करने में और उनको हम इस्तेमाल करेंगे, तो दिस इज हाउ वी विल जस्ट डेवलप आवर सेमेंटिक्स, एंड इन द से व्हेन वी आर यूजिंग दिस सेमेंटिक्स
डेफिनेटली हम इनको प्रनाउंस कर रहे हैं तो साथ साथ में हमारे जो जो तलफ़ हैं वो आप गौर से सुनेंगे कि हम इन वर्ड्स को कैसे पढ़ते हैं, कैसे प्रनाउंस करते हैं, और आपने उसकी प्रैक्टिस करनी है ताकि आपके तलफ़ साथ साथ जो पुराने वर्ड हैं वो भी इम्प्रूव हो जाएं और जो नए वर्ड हैं उनकी भी आपको प्रॉपर जाना है, और सेंटेंस साथ साथ चलता रहेगा। इसी तरीके से हम तीनों चीज़ों को कोरिलेट करके चलाएंगे। सो लेट अस मूव फर्दर। ओके, we talked about too much about this lungs of these vocal organs. Why we talked about this vocal organs? हमने इस पर क्यों बात की थी? क्योंकि जब आप बोलते हैं तो आपके ये vocal organs इन्वॉल्व होते हैं। आपको पता होना चाहिए कि पूरी लैंग्वेज के अंदर जो मेन रोल है दैट इज अबाउट दिस वोकल organ. साउंड कैसे बनता है? सिंपली साउंड जो है वो लंग्स से हवा आती है जो हमारी वोकल कॉर्ड में आती है, वोकल कॉर्ड से फिर जो मुंह के जो डिफरेंट पार्ट हैं, जो माउथ कैविटी है, कुछ होंट हैं, टीथ हैं, जबान, टंग है, आपके लिप्स हैं, पैलेट है, वो चाहे सॉफ्ट हो या हार्ड हो। पैलेट क्या होता है? जो बिल्कुल जबान के ऊपर जो सख्त हिस्सा है जिसको हम मुंह की छत बोलें, रूफ ऑफ द माउथ, दैट इज़ पैलेट। ओके, फिर वही जो है ना एंड में जहाँ पे सॉफ्ट पैलेट है, जहाँ पे ये यूवियोला होता है, जो हलक का कवा हमें जो है ना वो पिछले दिनों बताया था समन ने, थैंक यू। तो उस तक ये जो पीस ऑफ फ्लैश इज हैंगिंग इन योर थ्रोट इज कॉल्ड यूवियोला। सिंधी में जगह पान काकड़ो चौंधा आए, उर्दू में हलक का कवा कहते हैं। वहाँ तक ये जो ना जो जो है जो पार्ट सॉफ्ट हो जाता है, और जब जबान के ऊपर ये पार्ट जो ना वो ऊपर वाला हार्ड होता है, फिर जब आप नून गुन्ना की आवाज़ें निकालते हैं वो नेजल कैविटी के रोल के थ्रू आती हैं, तब आप क्या करते हैं, जब आप रूं या सूं इस तरह की आवाज़ निकाल रहे होंगे तो आप देख रहे होंगे कि आपकी जबान की जो एंड है ये ऊपर उठकर हलक के पास, सॉफ्ट पैलेट के पास, एक जो है ना यूवेला के नज़दीक एक ब्लॉक बना रही है, और हवा को मुँह की तरफ माउथ कैविटी में नहीं आने दे रही, जिससे क्या हो रहा है कि हवा आपके नेजल कैविटी में जा रही है, और नेजल कैविटी से होती हुई नाक से ये जब बाहर निकलती है तो नून की इस तरह की आवाज़ें होती है, रूम सू लाइक दैट थिंग। सो दैट्स वॉट। ओके, फिर वोकल ऑर्गन्स के हवाले से ये उसका पूरी जो है ना वो मैंने आपको पिक्चर बताई थी कि यहाँ से ये विंड पाइप से आती है, ये वोकल कार्ड है, वोकल कार्ड की मैंने आपको तीन पोजिशंस बताई थी, या तो ये पूरी बंद होती है, जब बंद होती है तो कोई भी आवाज़ नहीं निकलता, जब ये खुलती है तो या तो ये पूरी खुली हुई होती है तो उस टाइम जो आवाज़ निकलता है उसको हम वॉइसलेस साउंड कहते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें वोकल कार्ड इस्तेमाल नहीं होती। और तीसरी इसकी पोजीशन होती है जब ये आधी खुली होती है, आधी बंद होती है। ऐसा समझो कि ये दो छोटे से होंठ आपके गले के अंदर लगे हुए हैं, जब ये मुकम्मल खुला होता है तो जो साउंड पैदा होती है उसको हम वॉइसलेस साउंड कहते हैं, उसमें आवाज़ जो है ना वो। और जब आप इसको बंद करते हैं, आधा बंद करते हैं, आधा खोला खुला छोड़ते हैं, तब जो उससे फिर प्रेशर के साथ जो हवा निकलती है वो वॉइस्ड साउंड कहलाते हैं। उन्हीं साउंड्स को हम आज समझेंगे कि ये कैसे होते हैं, फिर हम थोड़ा जो इसकी डिफरेंस समझेंगे, कॉन्सोनेंट वायल के डिफरेंस को समझेंगे, और उसके बाद हम आगे चलेंगे। तो यहाँ से ये वोकल कार्ड से होती हुई ये हवा आती है, यहाँ पे ये वो पार्ट है, ये यूवियोला का पार्ट है, यूवियोला से ऊपर ये माउथ कैविटी के अंदर हवा आती है, ये वो पार्ट है वेलम का जो ना है, और जो जहाँ से वेल्यूर साउंड हम पैदा करते हैं, और ये वो पैलेट है, ये हार्ड पैलेट कहलाती है, और यहाँ पे हम इसको सॉफ्ट पैलेट कहते हैं। फिर ये टीथ रिज है, ये दांत है, दांत के ऊपर वाला जो सख्त हिस्सा होता है ये जो है जहाँ पे दांत की एंड आए ये जो है रिज कहलाते हैं, टीथ रिज कहलाते हैं। फिर ये जो है ना वो लिप्स आते हैं, यहाँ से ये पूरा एक से, और नीचे ये जबाँ है, ये पूरा सिस्टम बनकर हमारे जो है ना वो लैंग्वेज के लिए जो है हमारा साथ देते हैं। तो एक्चुअल काम ये मसला ये होता है, अब जिस तरह मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था आपके वोकल ऑर्गन किसी भी अल्फाज कहने के आदि हो चुके हैं, दैट्स ऑल अबाउट योर पास। तो अब आपने अगर इसको खा बनाना है तो आपने इसके लिए प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आपके वोकल ऑर्गन कार कहने के आदि हैं। अब कार को खा बनाने के लिए आपको प्रैक्टिस क्यों करनी होगी कि 15-20 मरतबा अगर आप कह दें खा खा खा, तो फिर आपके वोकल ऑर्गन इस नए साउंड को आदि हो जाएंगे, और उसके बाद फिर जब भी आप बोलेंगे तो आप, इसलिए मैं अक्सर आपको कहता था ना, कहता हूँ कि आए आओ फी खे ठी छे, अगर आप इनको कंटिन्यूस प्रोनाउंस करते रहें तो ये के खे ठी
ये आपकी ज़बान पे आना शुरू हो जाएंगे, तो आपका टेस्ट जो लैंग्वेज का वो चेंज होता जाएगा इनका कंपेरेटिवली. व्हेन यू वुड स्पीक रिलेटिवली यू वुड स्पीक गुड गुड प्रोनाउंसिएशंस एंड पीपल वुड अप्रिशिएट यू एंड दे वुड फील इंटरेस्ट इन योर लैंग्वेज एंड देन वट एवर थिंग्स यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट यूर आइडियाज वट एवर लैंग्वेज यू वट एवर द फील यू आर इन वे द मे बी कंप्यूटर मे बी बैंकिंग maybe business or whatever, okay, but these things would help you all in every sense, okay. So then let us move forward. Okay, this is establishment maintainism. Yesterday we talked about that this is anti re-establishment maintainism. We could just isme maine aapko yahi cheez batane ki koshish ki thi ke this is simple words. बट इसमें जब आप पहली मरतबा प्रनाउंस करते हैं तो आप स्ट्रक होते हैं, फिर आस्ता आस्ता आपके वो कलारगन किस तरीके से इस वर्ड को प्रनाउंस करते हैं, तो यही आपकी पूरी लैंग्वेज सीखने का एक सिस्टम है. तो जब आप इसको कह लेते हैं, अब अगर 10-12 मरतबा इसको आप प्रैक्टिस करेंगे तो नेक्स्ट टाइम यू विल नॉट फील प्रॉब्लम टू प्रनाउंस दिस वर्ड लाइक दैट. आज हम लैंग्वेज पर फर्दर बात करें. देखिए इस टाइम दुनिया के अंदर तकरीबन 6,000 लैंग्वेजेस के करीब बोली जा रही हैं जो इस्तेमाल हो रही हैं. और एक स्टडी के मुताबिक जब हम इस टाइम हम 2020 में बैठे हैं और 2020 में जब हम जो ना बैठ कर बात कर रहे हैं इस अप्रैल 2020 के अंदर, तो जब हम 2100 में एंटर होंगे तब तक एक स्टडी के मुताबिक के तकरीबन 5,500 लैंग्वेजेस दुनिया में मर चुकी होंगी. इस सदी को हमने जो ना कहा है दिस इज़ अ सेंचुरी ऑफ द लैंग्वेज डेथ. ओके, बहुत सी लैंग्वेजेस तेज़ी के साथ मरती जा रही हैं. वो लैंग्वेजेस जब इस्तेमाल नहीं हो रही तो दूसरी लैंग्वेजेस जो बड़ी लैंग्वेजेस हैं वो छोटी लैंग्वेजेस को खाती हुई जा रही हैं. तो ये लैंग्वेज डेथ की सेंचुरी है. और 2100 में जब हम दाखिल होंगे तो हमारे पास सिर्फ 500 लैंग्वेजेस जाकर बचेंगी, बाकी लैंग्वेजेस मर चुकी होंगी. अब इसमें हमने क्या करना है, मैंने देखे पिछले दिनों आपको बताया भी था कि हमें अपनी लैंग्वेजेस को भी इक्वली इम्पोर्टेंस देनी है. अंग्रेज़ी हमारी एक इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट है, हम उसको सीखेंगे. और किसी भी लैंग्वेज के साथ नफरत मत करो, लैंग्वेजेस बहुत प्यारी होती हैं. यकीन मानो मैंने जब पंजाबी थोड़ी बहुत सीखी तो मुझे फिर बुल्ला और बाऊ को पढ़ने का जो मज़ा आया शायद वो जानो. इस तरह अगर आपको पश्तो आती है और आप खुशहाल खान खट्टक को पढ़ रहे हैं या बाबा रहमान को पढ़ रहे हैं तो आपको उसका एक अपना मज़ा. फारसी अगर आती है आप हाफिज़ को पढ़ रहे हैं जामी को पढ़ रहे हैं तो उसका आपको एक अपना मज़ा आएगा. वो लैंग्वेजेस की एक अपनी खूबसूरती होती है. तो लेकिन अब ये मसला ये है कि हमारा जो है ना वो अपनी लैंग्वेजेस में वो इंटरेस्ट नहीं है. आपको अपनी लैंग्वेजेस को भी उतनी ही अहमियत देनी चाहिए. देखें प्रोफेसर नागपाल का कहना है कि जब तक आप अपनी लैंग्वेजेस पे उबूर नहीं रखते तब तक आप दूसरी लैंग्वेजेस पे उबूर नहीं रख सकेंगे या रख पाएंगे. अब हमारे बहुत से साथी जो है ना इवन जो सिंधी स्पीकिंग है वो उर्दू में बात करते हैं और वो घर में बच्चों से सिंधी नहीं बोलते, दैट्स वेरी रॉन्ग. ओके, ये बहुत गलत है. आप अपने बच्चों के साथ अपनी लैंग्वेजेस को ज़िंदा रखें और उनको जो है ना वो कंटिन्यू करें एक तरफ. और जिस तरह काफ़ी हमारे पंजाबी दोस्त साथी हैं तो वो क्या करते हैं अपने बच्चों के साथ उर्दू में बात करते हैं और वो समझते हैं पंजाबी में बात करना जो है पंजाबी में जो बात करना है वो ख़राब है और ये पेंडू लोग होते हैं बला बला. तो ऐसी ये सब एक जो है ना हमारी क्या थी कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग है. जो तहजीब है ये जो तरक्की है उसका उससे कतई कोई मुराद नहीं है कि हम अपने लैंग्वेजेस को कॉम्प्रोमाइज़ करें. और मैं तो उनको भी बहुत से जो पंजाबी दोस्त हैं उनको भी कहता हूँ कि यार आप अपने लैंग्वेजेस को मत छोड़ें, आपके बच्चे ज़रूर पंजाबी लैंग्वेज में बात करें, अपने कल्चर को मत छोड़ें. अब दुनिया में दो किस्म के बहस चल रहे हैं, एक बहस है ग्लोबलाइजेशन का, एक है ग्लोकलाइजेशन. ग्लोबल से मुराद है पूरी दुनिया एक जैसी हो जाए. अब ये जो जिस तरह के ये वैश्विक मल्टीनेशनल कंपनीज हैं इनको क्या चाहिए, इनको सिर्फ मुनाफा चाहिए और इस मुनाफे की दौड़ के अंदर इन्होंने पूरी दुनिया को एक कबाड़खाना बनाकर रख दिया. और इस कोविड-19 के अंदर आप देख रहे हैं कि हम कितनी जो है ना वो मुश्किल सूरत हाल से गुजरे हैं. इसका बेसिक एक कॉमन रीज़न ये भी है कि दीज आर द ग्लोबलाइज्ड थिंग्स. ओके, दीज आर द ग्लोबलाइजेशन. ओके, इसके बरक्स जब आप ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या है कि लोकल से मुराद है कि जो अब ज़िंदगी की खूबसूरती क्या है. ज़िंदगी की खूबसूरती ये है
अगर आपने सब लोगों ने पैंट्स पहनी हुई है, जीन्स पहनी हुई है, सभी के पास आईफोन है, सभी मैकडोनल्ड और जो है केएफसी बर्गर खा रहे हैं, तो हर जगह पर ज़िंदगी एक जैसी होगी, उसके अंदर कोई वैरायटी नहीं होगी। ज़िंदगी की खूबसूरती वैरायटी के अंदर है। कितना बड़ा मज़ा आएगा कि आप के एक तरफ जो है ना टेबल पे मैकडोनल्ड भी हो तो दूसरी तरफ जो है ना वो पनीर भी हो, तो वहाँ पे जो है अपना लस्सी भी हो, वहाँ पे चावल का जो है ना वो स्पेशल वो रोटी भी हो, तो एक वैरायटी है। इस दुनिया को मत तबाह करें, इसको मत तबाह करें, इसकी वैरायटी है। एंड वी कुड आल्सो टेन टू पीपल विद दिस टाइप ऑफ, सो दिस इज द So this is the variety of languages. Okay, means variety of things is very important. इसलिए खुदा के लिए अपनी languages को बचाओ। और जब मैं आपको अंग्रेजी पढ़ा रहा हूँ तो इससे मुराद मेरी कतई ये नहीं है कि आप अपनी languages को भूल जाओ। They are very beautiful. Okay, every language is beautiful. Okay, so please save languages. Okay, हमें अपनी languages को बचाना है and we have to work for. अब इंसान की लैंग्वेज बाकी ये इट्स नॉट ओनली लैंग्वेज इज नॉट ए काइंड ऑफ स्पेसिफिक फिनोमेना व्हाट वी ओनली कोरिलेट आर कनेक्ट विद अ ह्यूमन बीइंग। ये कोई ऐसी बात लैंग्वेज नहीं है कि जो हम सिर्फ इंसान के साथ कनेक्ट करें। एनिमल्स बर्ड्स सभी लैंग्वेजेस यूज़ करते हैं, दे यूज़ इट फॉर कम्युनिकेशन उनके लिए, लेकिन उनके अंदर वो वैरायटी नहीं है, उनके अंदर वो क्लियरिटी नहीं है, उनके अंदर वो स्पेसिफिसिटी नहीं है जो स्पेसिफिसिटी वी फाइंड इन द लैंग्वेज ऑफ अ ह्यूमन बीइंग। मिसाल के तौर पे अगर हो सकता है परिंदों के अंदर भी इस तरह की आवाज़ें हैं, जब कोई ख़तरा होता है तो एक मखसूस आवाज़ निकालते हैं, उसके बाद वो तमाम जो है ना वो परिंदे उड़कर भागकर चले जाते हैं। लेकिन अब वो सिर्फ एक मखसूस आवाज़ दूसरे परिंदों को सुनाई देती है कि ये जो ख़तरे की अलामत है, लेकिन उससे कतई कोई साबित नहीं होता कि वो ख़तरा कहाँ से आ रहा है, किस तरफ से आ रहा है, किस अंदाज़ में आ रहा है। तो ये बिल्कुल डिफरेंट है। लेकिन अगर उसी जगह पर इंसान उस ख़तरे को कम्युनिकेट करेगा तो वो क्या करेगा? अगर कोई सिपाही ये बता रहा है कि जो है ना वो मशरिक़ की तरफ से 10 टैंक जो है ना आ रहे हैं, तो वो बिल्कुल क्लियर है कि कहाँ से आ रहे हैं, क्या आ रहा है, कितना जो है ना वो ख़तरा है, किस तरीके से उसको फेस करना है, उसी को मुकाबला कैसे करना है, उसमें एक क्लियरिटी है, एक स्पेसिफिक है। अगर क्या आ रहा है, टैंक आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, मशरिक से आ रहे हैं, कितनी तादाद में आ रहे हैं, 10 में आ रहे हैं, या मशरिक से एक जहाज़ जो ना आ रहा है, तो दैट इज़ व्हाट इज़ ए क्लियरिटी। ओके, सो वेल ह्यूमन लैंग्वेज इज़ डिफरेंट फ्राम द अदर लैंग्वेजेस ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल बिकॉज ऑफ इट्स क्लियरिटी एंड बिकॉज ऑफ इट्स स्पेसिफिसिटी। देयरफॉर वी कॉल ह्यूमन लैंग्वेज इज कॉम्प्रिहेंसिव एंड इट हैज़ मोर डाइल्यूटेड इम्पैक्ट इन आर लाइफ। ओके, सो वेल अब जब हम ये बोलते हैं जिस तरीके से मैंने आपको बताया था वोकल कार्ड के अंदर, तो मैंने कहा था कि वोकल कार्ड के अंदर जो है ना वो तीन पोजिशंस, यहाँ से वोकल कार्ड जो है ना तीन पोजिशंस अख्तियार करती है इस जगह पे। अब यहाँ पे जब तीन पोजिशंस होती हैं तो हमारे कौन से साउंड बनते हैं, वी विल अंडरस्टैंड दैट थिंग। ओके, सो दीज आर थ्री साउंड्स। ओके, इट कैन क्लोज एंड ओपन एंड इंटरमीडिएट। ओके, वेन इट्स ओपन दिस इज वॉइसलेस साउंड। ओके, और जब ये क्लोज होती है फिर तो कोई भी आवाज़ नहीं निकलेगी, ये तो तय है, फिर तो ये पूरी बंद है, कोई आवाज़ नहीं बनेगी। बट वंस इट इज़ ओपन देन इट बिकम्स वेरी मच यूजलेस। ओके, वंस इट इज़ ओपन तो ये जो आवाज़ बनाती है वो आवाज़ वॉइसलेस साउंड कहलाता है, वॉइसलेस साउंड। ओके, किस तरह आप वी ज फ या जिस तरह आप ये द जो है ना, जब आप दिस के अंदर बोलते हैं तो ये द कहते हैं, और यही टी एच जब आप वहाँ पे बोलते हो थिंग तो आप इसको पढ़ते हो थिंग। तो अब देखें कि जब आप वॉइसलेस साउंड जो हैं, वॉइसलेस साउंड वो होंगे जब आप इसको कैसे आप पहचानेंगे कि ये साउंड वॉइसलेस है या वॉइस साउंड है। अब आप सिंपल ऐसा करें कि आप अपने दोनों हाथ अपने कानों पे रखें और कानों को पे को दबाते हुए फिर जब आप ये कहें वी और फिर आप कहें एफ, उसके बाद आप देखेंगे आपको क्या महसूस होता है। आप दोनों हाथ कानों पे रखें ताकि बाहर की हवा या प्रेशर आपके अंदर ना आए कानों में, फिर आप कहें वी और एफ, क्या महसूस होता है?
अच्छा क्या होगा जब आप ये वी वी का जो साउंड है जब आप कान पे प्रेस करके वी का साउंड कहेंगे तो उस टाइम ये वॉइसलेस साउंड है। इस टाइम आपके जो वोकल ऑर्गन है ये मुकम्मल ओपन है। जब मुकम्मल ओपन है तो ये हवा बिल्कुल मुंह से बाहर खारिज हो रही है, तो आपको इस टाइम जो है वो कोई ऐसी आवाज़ आपको महसूस नहीं होगी। लेकिन जब आप एफ प्रनाउंस करेंगे तो एफ के अंदर आपको लगेगा कि कोई चीज़ रगड़ खाती हुई आपके दिमाग से आपके अंदर जो है, क्योंकि ये जब अब इस टाइम वोकल कार्ड आधी खुली है आधी बंद है तो प्रेशर के साथ ये जो एफ का साउंड निकलता है तो वो आपकी वोकल कार्ड के ऊपर वाली जो लेयर है इसको जब ये रगड़ती हुई ये साउंड बाहर निकलती है तो इससे एक फ्रिक्शन पैदा होती है, एक रगड़नुमा सूरताल पैदा होती है। तो आपको अपने दिमाग के अंदर एक गूंज की आवाज सुनाई देगी, आप एक बज महसूस करेंगे। दिस बजिंग साउंड शोज दैट दिस इज अ वॉइस्ड साउंड, जहां पे और जब वॉइस्ड साउंड होगा तो आपकी वोकल ऑर्गन आधी जो है ना सॉरी वोकल कार्ड आधी ओपन है और आधी खुली है, ये जो साउंड प्रोड्यूस होता है दिस साउंड इज कॉल्ड वॉइस्ड साउंड। सो वी हैव अ वॉइसलेस साउंड एंड अ वॉइस्ड साउंड्स। ओके आई विल नॉट पुट यू मच इन दिस ट्रबल, मैं आपको ज्यादा इस टेक्निकलिटीज में नहीं डालूंगा, जस्ट थोड़ा बहुत आपको इन चीजों से फेमिलियर करके देन अगेन आई वुड लीड यू टूवर्ड्स लैंग्वेज यूज, बट एटलीस्ट यू सम हाउ आपको पता हो कि होता क्या है कि हाउ दिस साउंड्स आर प्रोड्यूस लाइक दैट। ओके सो अब आप देखें जब आप इसको ज ज कहें कानों पे हाथ रखें ज ज तो इसमें आप देखें कि सिंपल जो हवा है ना मुंह से खारिज हो रही है, बट व्हेन यू से स स स तो आपको एक यू वुड फील एन इको, आपको एक गूंज सुनाई देगी अपने दिमाग के अंदर, दैट इको इज वॉइस साउंड। ओके एस वॉइस साउंड है, यहाँ पे जो है जो इंटरमीडिएट पोजीशन है वोकल कार्ड की और आपको अपने जो है वो अंदर एक गूंज एक इको सुनाई देगी, दिस इको आर गूंज ओके वी कॉल इट वॉइस। ओके सेम केस विद दिस थ एंड द ओके या थ एंड द ओके सेम केसेस दे ओके थ एंड द एंड सो विच आर वॉइस साउंड एंड विच आर वॉइसलेस साउंड ओके वी नीड टू फोकस ऑन दैट and then we move to that generally languages are divided into vowel and consonant sounds. okay ye vowel aur consonant sounds hote kya hain, dekhen vowel sounds wo sounds hote hain jab bhi aap bolte hain to ye unobstructed sound hai, matlab isme aapke mouth ke andar aapke vocal organ harkat nahi karte aur hawa jo hai na mouth se kharij hoti hai. ye aap hairan honge shuru se jab bhi hame consonant ya vowel padhaye jate hain to ye bataya jata hai ki yahan pe 21 जो है वो 21 जो हम कहते हैं कि ए ई आई ओ यू ये वायल हैं बाकी कॉन्सोनेंट हैं, लेकिन हमने ये नहीं पूछा या डिस्कस किया कि किस बुनियाद पे हमने इन पांच को कहा है कि ये वायल हैं ये कॉन्सोनेंट हैं। ये बड़ी इम्पोर्टेंट या टेक्निकल यहाँ पे पॉइंट है, या हम बच्चों को ये कहते कि जी ये तरीक़ेकार है आप ए से शुरू हो जाएं जेड तक देखें कि जो वायल होंगे वो उनको प्रनाउंस करेंगे तो ये होगा, कॉन्सोनेंट होंगे तो प्रनाउंस करेंगे ये होगा, फिर बच्चा खुद उसको आइडेंटिफाई करे। हम उसको सुनाते हैं कि ये पांच वायल्स हैं, हमें उनको आइडेंटिफाई कराना चाहिए। और वो कैसे आइडेंटिफाई होंगे, ए से लेकर जेड तक आप प्रनाउंस करें जहाँ आपके वोकल ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं वो कॉन्सोनेंट हैं, जहाँ वोकल ऑर्गन इन्वॉल्व नहीं होते हवा मुंह से खारिज हो रही है बगैर किसी रुकावट के वो वाइल्ड साउंड है। जब आप कहते हैं ए तो माउथ कैविटी से हवा खारिज हो गई, बी अब देखिए आपके होंठ इन्वॉल्व हो गए दांत इन्वॉल्व हो गए, बी बी में आपके लिप्स टच कर रहे, सी सी में देखें आपकी जिबान टच कर रही है, आप इस जिबान जा रही है ऊपर वाले दांतों की तरफ तब ये सी बन रहा है, जबान को नीचे दबाएं मुंह को खुला रखें सी आप कभी भी नहीं कह सकते, तो सी में वोकल ऑर्गन इन्वॉल्व हो रहे हैं, जहाँ वोकल ऑर्गन इन्वॉल्व हो रहे हैं वो कॉन्सोनेंट साउंड है, जहाँ पे वोकल ऑर्गन इन्वॉल्व नहीं हो रहे वो जो है ना वॉइल साउंड है। तो इसको हम अक्सर कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टेड साउंड्स। ओके ऑब्स्ट्रक्टेशन तब होती है साउंड में जब जबान होंठ वगैरह इन्वॉल्व होते हैं तो हमारे पास जो है ना ये पैदा होते हैं अपना कॉन्सोनेंट पैदा होते हैं। अब अगर यहाँ पर आप देखें ना कि असल जो है इसका मेन जो मुद्दा है वो ये है कि आप अगर खाली कॉन्सोनेंट को पढ़ें तो आप कभी भी नहीं जो है ना वो कर पाएंगे, खाली कॉन्सोनेंट्स को आप कभी भी नहीं पढ़ पाएंगे। अगर मैं आपको यहाँ पे
एक चीज़ कहूँ कि आप इसको प्रनाउंस करें लाइक पी डी पी क्यू एल, या हम दूसरा पेयर बनाएं पी एस डी क्यू एफ, या हम ये बनाएं कि डी के एल एम। अगर आप इनको इन पेयर्स को पढ़ने की कोशिश करें तो आप कभी भी इनको नहीं पढ़ पाएंगे। ओके, इनको आप कठा नहीं कर प्रनाउंस कर पाएंगे। डी पी क्यू एल, इसको आप अगर प्रनाउंस करने की कोशिश करें, मिलाने की कोशिश करें तो ये नहीं होंगे। अब आपको एक सिंपल एक यहाँ पे बता दूं कि है क्या, ये जितने भी आपके सामने लिखे हुए हैं ये सब कॉन्सोनेंट के पेयर हैं, इसमें कोई भी वॉयल नहीं है। जब इनमें कोई वॉयल नहीं है तो होता क्या है, होता ये है, देखें जब हम कॉन्सोनेंट का साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो हवा हमारे मुंह से खारिज होती है, बाहर आती है। अब वॉयल प्रोनाउंस करने के लिए हमें जो है ना, अब डी, जब आप डी कह रहे हैं ना तो हवा मुंह से बाहर जा रही है, अब पी कहने के लिए दोबारा हमें हवा मुंह से बाहर निकालनी है। अब जब ऑलरेडी हवा मुंह से बाहर जा रही है तो दोबारा पी के लिए वो बाहर कैसे निकलेगी। अब इसमें छोटा सा हमें वक्फा चाहिए, कोई गैप चाहिए जो दोबारा हमें हवा को अंदर ले जाकर और दोबारा हवा को पी के लिए बाहर निकालने का मौका दे। और ये जो वायल है ना, वायल्स वी कॉल देम, दे आर साउंड कैरियर। ओके, वो लैंग्वेज में साउंड कैरियर का काम करते हैं। कैसे, अब मिसाल के तौर इस डी और पी के दरमियान आप आए रखेंगे तो ये क्या बनेगा, डिप डिप डिप। इसके दरमियान आए रखें, इसके दरमियान अगर आप ओ रखें, क्यू और ओ एल के दरमियान, तो ये आप इनको आसानी से प्रनाउंस कर जाएंगे। लेकिन अब आप प्रनाउंस क्या करें, जब आप करें ना डिप, तो ये देखें ड और फ, इसके दरमियान एक हल्का सा अ अ अ, ये जो अ है ये आपको हवा दोबारा हलक के अंदर ले जाने का मौका देता है। तो वायल असल काम क्या करता है, आपको लैंग्वेज को अंदर साउंड ले जाने का आपको मौका फ्राहम करता है, जिससे आपकी कंटिन्यूटी जो ना होती है। नहीं तो सिंपल अगर कॉन्सोनेंट साउंड होंगे तो ये कंटिन्यूटी नहीं रहेगी, आप कंटिन्यूसली नहीं बोल पाओगे। सो दैट इज़ अ डिफरेंस बिटवीन दिस कॉन्सोनेंट एंड वायल साउंड। बच्चों को जब पढ़ाते हैं तो आप उनको बोलें कि ऐसे लेकर जेड तक वो खुद आइडेंटिफाई करें कि कहाँ पे उनकी जबान होंठ दांत वो इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो ये ऑब्स्ट्रक्टेड साउंड है, जहाँ पे नहीं हो रहे तो वो जो ना वाय अनऑब्स्ट्रक्टेड साउंड है, और जितने भी अनऑब्स्ट्रक्टेड होते हैं वो वायल कहलाते हैं, जो ऑब्स्ट्रक्टेड होते हैं वो कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। अब हम जो कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं वो भी तीन किस्म के होते हैं, एक जो ना फ्रिकेटिव स्टॉप्स एंड रेजोनेंट्स। फ्रिकेटिव वो साउंड होते हैं जहाँ पे आपकी माउथ कैविटी के अंदर कहीं ना कहीं आप उसको नेरो करके बंद करके फिर हवा को बाहर निकालते हैं, दैट इज कॉल्ड फ्रिकेटिव कॉन्सोनेंट। फिर वो आप मुंह के अगले हिस्से में बंद करें, एफ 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 में आप क्या करें, आप मुंह के अगले हिस्से दांतों के नज़दीक आकर इस हवा को कंप्रेस कर रहे हो, फिर रिलीज़ कर रहे हो, या जो ना वो थो, तो इसमें हम माउथ कैविटी को नेरो करते हैं। फिर मुंह के अगले पार्ट में नेरो करते हैं, वी वी में अगला पार्ट है स स स एस एस, इसमें आप सेंटर पार्ट में जा रहे हैं, ज ज ज में आप और जा रहे हैं श, और तो देखें कहाँ पे आप जो है ज ज ज में आप देखें और अपने माउथ की गहराई में जा रहे हैं, जबान के पिछले हिस्से पे आप इसको नेरो कर रहे हो। तो फ्रिकेटिव्स में हम यूं करते हैं कि हम मुंह की अंदर कहीं ना कहीं इसको नेरो करके फिर हवा को प्रेशर से खारिज करते हैं, तो ये जो कॉन्सोनेंट फ्रिकेटिव साउंड बनते हैं इस तरीके से बनते हैं। स्टॉप्स वो कॉन्सोनेंट होते हैं जहाँ पे एक मरतबा आप मुंह को पक्का बंद करते हैं फिर खोलते हैं, फी आपने होंठ बंद किया फिर खोला, बी होंठ बंद किया फिर खोला, टी टी में आपने होंठ नहीं लेकिन दांतों के करीब जाकर टॉप रिज पे इसको क्लोज किया फिर खोला, ड ड ख ख ख और ज़्यादा डीपर आप अपने माउथ के अंदर जा रहे हो इसको बंद करके खो रहे हो, ग ग में और भी आप जो ना वो अंदरूनी पार्ट में जाकर इसको बंद करके फिर खो रहे हो। तो ये दीज आर डिफरेंट वेज ओके आप साउंड्स ओके कॉन्सोनेंट्स के अंदर। फिर रेजोनेंस कॉन्सोनेंट्स वो होते हैं जो जिसमें नेजल साउंड इन्वॉल्व हो जाते हैं, इसमें हवा मुंह से खारिज नहीं होती, ये नाक कान नाक से होती है, जिस तरह एम एन या ng, ng, इस तरह के जो साउंड होते हैं। तो दीज आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉन्सोनेंट्स ओके। अब हमारी जो अंग्रेजी जबाँ है
वो 26 लेटर्स पे चल रही है, लेकिन इसके अंदर टोटल जो साउंड है वो 44 साउंड है। अच्छा, जब हम 44 साउंड कह रहे हैं तो हम डिपथांग्स को भी मिला रहे हैं। डिपथांग वो साउंड होते हैं जिसमें दो साउंड्स की आमिजिश होती है, कॉम्बिनेशन होती है, जिस तरीके से आप आए आए आए, ये दो साउंड है, औ औ औ, नौ गौ सौ, हाय आए, दे आर टू साउंड्स। ओके, सो इस तरीके से हमारे पास अंग्रेजी में वी हैव दिस 24 साउंड्स। अब अंग्रेजी प्रॉपर बोलने के लिए हमें ये 44 साउंड्स जो है ना वो अगर सीखें, इनको प्रोनाउंस करें, तो दिस लैंग्वेज विल बी मोर कॉम्प्रिहेंसिव एंड इट विल हेल्प अस टू डिवेल्प। ओके, सो ये हमने सीखा कि कॉन्सोनेंट वायल्स क्या होते हैं, इनका आपस में डिफरेंस क्या है, इसका आपस में डिफरेंस क्या है, और हमने ये सीखा कि जो है ना हम खाली कॉन्सोनेंट को क्यों नहीं प्रोनाउंस कर सकते, क्योंकि उसमें मुसलसल हवा मुंह से बाहर जा रही होती है, तो वायल हमें वो मौका फराहम करता है दोबारा हवा को हलक के अंदर ले जाने का, और फिर हम दूसरे कॉन्सोनेंट के लिए दोबारा जो है ना प्रोनाउंस कर सकते हैं। फिर हमने इसके टाइप्स पढ़े। अब लैंग्वेजेस, मुख्तलिफ लैंग्वेजेस मुख्तलिफ कमाल के साथ इस कॉन्सोनेंट वायल्स को ट्रीट कर रही हैं। अब अंग्रेजी के अंदर मैंने कहा कि 26 लेटर्स हैं और हमारे पास 44 साउंड्स हैं। इटालियन लैंग्वेज के पास 7 वायल्स हैं और उनके पास टोटल 27 साउंड्स हैं। जब हम साउंड्स की बात करें, हम उनका फनीम भी कहते हैं, तो टोटल हम वो इस 27 फनीम्स पे जो है ना अपनी लैंग्वेज को चला रही है। इटैल हवाइन लैंग्वेज जिसके पास टोटल 13 साउंड्स या फनीम्स हैं और पूरी लैंग्वेज जो है ना वो इस पे चल रही है। तो इस तरीके से जो है ना ये स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज को पढ़ाने का मतलब ये था कि आपको ये समझ में आए कि ये हम साउंड्स किस तरीके से प्रोड्यूस करते हैं और ये होता क्या है और किस तरीके से लैंग्वेजेस को ट्रीट करते हैं। अब हमें भी अपनी लैंग्वेजेस पे हमारी स्ट्रक्चर जो बहुत ज़्यादा ख़राब है, यूँ है कि सिंधी के अंदर हमने बहुत एक जैसे साउंड के लिए मुख्तलिफ जो है ना लेटर्स डाल दिए। जिस तरीके से आप देखें, आपने स स के से सवा भी विझी छो, सीन सीटी भी अची वही, स्वाद सुफ भी अची वो। हाँ, उनके अंदर जो फ़र्क़ है, जो लतीफ़ फ़र्क़ है, वो तो आम मानू नथो पे प्रोनाउंस करे, मानू हाँ उनके स ही चवे तो। हाँ, स जा तहां टे साउंड माना टे लेटर्स रिप्रेजेंटेटिव है, जैसा लैंग्वेज में हरूभरू एक किस्म जो सो कॉम्प्लिकेशन्स वी वही है, पर जो इन स जो एकड़ो रिप्रेजेंटेटिव साउंड अची वे सजी लैंग्वेज के दोबारा कंपाइल कर खड़ी अचे, तो लैंग्वेज साइंटिफिकली बिहेव कर सके थी। एंड वी दैट इज द रीजन, दैट इज द पॉइंट वेयर आई थिंक दैट पीपल फ्रॉम सिंधी लिंग्विस्टिक फिनोमेना लिंग्विस्ट के दे आर वर्किंग, दे वुड वर्क, एंड इफ यू वांट टू technically improve this language, okay, and if you want to get converted this language into Unicode, आगे चल के जब यूनिकोड का ज़माना आ रहा है, आ चुका है, बहुत सी लैंग्वेजेस आप गूगल पे लिखते हैं और अल्टीम फ़ौरन वो दूसरी लैंग्वेज में तर्जमा हो जाती है, तो उसमें हमें जो है ना वो इस चीज़ की बहुत ज़्यादा जो है ना वो ज़रूरत पड़ेगी। अब सवाल सर ने किया कि नूरुन्निसा ने कहा कि सर सिंधी के कितने साउंड होते हैं, तो मैंने आपको बताया कि हमारे पास ये है, पूरी दुनिया के से हमारा लैंग्वेज सिस्टम थोड़ा उलट है। उनके पास देखें साउंड लेटर कम है, साउंड ज़्यादा है, हमारे पास साउंड कम है, हमने लेटर ज़्यादा कर दिए, क्योंकि आपने एक साउंड के दो दो तीन तीन रिप्रेजेंटेटिव लेटर हैं। जिस तरह मैंने से की मिसाल दी, अब जे पे आए, पानवट जाल जरो भी आए, ज्वाद जाल ज्वाद जालिम भी आए, पो ज्वाद ज़ईफ भी आए, पो जे जंजीर भी आए। हाँ, अल्टीमेटली जो साउंड निकले थे वो जे जो निकले, चिंता, यस गो टू मामा, टाइम के दिन चिंता ना, नो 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 इट्स ओके, ठीक है, ऐसे योगा साइड, ऐसे योगा सुवेद बीके, नो, ओके डेट इट मेंशन, जस्ट प्लीज 1 मिनट।
Sorry. There was a bit of problem. So, well, let me continue. Yes, come to back to this same question of Cindy, okay. तो ये जो आई कह 25 ये 52 हमारे पास लेटर्स हैं, इसमें भी बहुत बड़ी गेम है. 52 लेटर्स का जो इशू है अब हम जिनको 52 लेटर्स कहते हैं ना, उसमें आपने कुछ कॉम्बिनेशन साउंड भी बनाए, जिस तरह जीम और है को मिलाकर आपने झे बनाया है, गाफियाँ है को मिलाकर हमने घे बनाया है. तो अगर ये आप कॉम्बिनेशन साउंड को एज ए लेटर ट्रीट कर रहे हो, जो कि डिप्थांग है जे ज ह की कॉम्बिनेशन है, तो अगर ये है तो फिर तो और भी हमारे पास प्रॉब्लम हो जाएंगे. फिर तो हमें लह भी डालना पड़ेगा, लाम और हे का लह जिसको हम यूज़ करते हैं मल लह, इसी को हमें पोत पाण के रणे भी इस्तेमाल करना पड़ो, रणे ऐं हे जी कॉम्बिनेशन जिसको पाण माण्हू में यूज़ था कयूं. तो ये एक और ज़्यादा एक बहस है. मैं समझता हूँ कि सिंधी अल्फ़ाबेट में हमें बहुत ज़्यादा जो है ना वो टेक्निकली इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है. आपने या तो प्योर लेटर ले, या तो फिर अगर डिप्थोंग की कॉम्बिनेशन ले रहे हैं तो फिर तो आपने अगर झे और घे को डाला है तो लह भी डालें, नेह भी डालें, नून है नेह सनी, सनी में आप ये नेह डाल रहे हैं, नेह जो है ना डिप्थोंग है तो ये भी डालना पड़ेगा, फिर लह भी डालना पड़ेगा लह मल्ल. सो फिर तो ये 52 पे बात नहीं रुकेगी, ये बात बहुत आगे जाएगी. और एक तो ये मसला है, दूसरा मसला ये कि आपने एक साउंड के तीन तीन चार चार रिप्रेजेंटेटिव लेटर डाले हुए. अब जे जे का साउंड जे जंजीर जाल जरो जात ज़ईफ जोई जालिम, हाँ लिंग्विस्टिकली इनके अंदर बड़ा लतीफ फ़र्क है, लेकिन क्या जो आम बंदा प्रनाउंस करता है तो फ़र्क करता है? कोई फ़र्क नहीं करता. वो काफ कुत्तो भी ईअं चवंदो आहे, काफ कलम भी ईअं चवंदो आहे, क चवंदो आहे, हुनजे लाइ भई क आहिनि. उहो जेको डिफरेंस आहे उहो रहे नथो. इन जे करे अल्टीमेटली अची करे असां वटि सिर्फ़ु इहे लेटर्स जी हिकिड़ी बम्बार्डमेंट थी वई आहे. बट आई डोंट वॉन्ट टू पुट यू इन दिस डिबेट, ओके, दिस इज़ नॉट माई हेयर स्कोप इन दिस क्लास एंड आई विल गेट फोकस टू माई एरियाज. ओके, सो वॉट इफ वी Yes. Now, this was just a kind of means overview that how this language works and how can we improve our language and how these sounds are being produced. Okay. So today's class we cover that when we produce, basically this sound is produced when this air that comes from this these lungs and it passes through the vocal cord, then it comes into the mouth cavity and comes out. Okay, this is how the sound is produced. Okay, and the vocal cord has three positions. If it is completely shut, then no air is passing, therefore there won't be sound. Or it is completely open, when it's completely open, then this sound is called voiceless sound because there is no friction. So when you say this S, then you feel that there's no kind of means it's completely open, but when you say F, then you feel that it's an intermediate sound, and if you will just close your ears, then you would feel a kind of echo and a buzzing in your in this region. What is this buzz? Ye buzz ye hoti hai jab hawa jo na wo us narrow intermediate position se jab hawa jo na ragadti hui nikalti hai to wo jo ragadne ki jo ragad hai uski jo echo ya buzz jo hai na wo aapko sunai degi. So these are voice sound and voiceless sound. Then consonant and vowels, okay, it must be understood that what is a vowel, okay. When you produce vowel, okay, these are unobstructed sound in which the air simply passes out of the mouth and it is not stopped anywhere. But the consonant sound, when the air, these are called obstructed sound, okay. Jab kahin na kahin vocal organs, hond, zuban, daant, ye usme involve ho rahe hote hain, uske baad jo ye sound produce hote hain. To khali do consonant ko aap kabhi bhi pronounce nahin kar paayenge. क्योंकि जब आप पी कह रहे हो तो पी के में हवा मुंह से बाहर जा रही है. अब अगर आपने दोबारा क्यू कहना है तो क्यू के लिए फिर हवा बाहर भेज रही है, तो ये मुमकिन नहीं है ना कि आपके हवा रेडी बाहर जा रही है वापस क्यू में, तो उसके लिए आपको दोबारा जो है ना वो करना पड़ता है. अब इसमें जब आप कहते हैं ना फेक, अब ये जो फेक
तो फ और ख इसके दरमियान जो अ अ का साउंड है, ये देखें वो वायल है जो आपको एक मौका फ्राहम देता है दोबारा अंदर हवा को हलक में ले जाने का। इस तरीके से दीज कॉन्सोनेंट एंड वायल साउंड दे आर प्रोड्यूस एंड देन दे मूव फॉरवर्ड। ओके सो अप टू दिस पार्ट ओके वी कवर दैट व्हाट इज दिस ओके हाउ दिस लैंग्वेजेस वर्क एंड नाउ लेट अस टॉक अबाउट दिस व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज। ओके लैंग्वेज कहाँ से शुरू होती है और कहाँ पे ख़त्म होती है एंड व्हाट आर द डिफरेंट मीन्स इट्स पार्ट एंड इट्स स्ट्रक्चर्स आर इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स आर इट्स कॉम्पोनेंट एंड हाउ कैन वी अंडरस्टैंड दोज कॉम्पोनेंट्स ओके इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट। ओके सो लेट अस इन द नेक्स्ट पार्ट ओके वी विल टॉक अबाउट व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज। वेल so when we talk about the structure of language okay the first component is a letter and you know everybody knows letters a b c d these are letters in urdu sindhi we have alif ba ta and a second layer is a syllable okay what is a syllable okay when we put together these letters okay we make a syllable ek sound banate jo sound koi meaning koi matlab nahi rakhta lekin वो साउंड जो है एक सिर्फ आवाज़ जो है वो पैदा करता है फिर इन आवाज़ों को जब हम आपस में मिलाते हैं तो वर्ड बनते हैं। अक्सर आपने लैंग्वेज में जब पढ़ा होता है तो हम क्या करते हैं हम लेटर से डायरेक्ट वर्ड में जंप लगाते हैं हम इस सिलेबल को छोड़ देते हैं। और याद रखें मैंने जब आपको लैंग्वेज की डेफिनेशन पढ़ाई थी तो मैंने ये नहीं कहा था कि लैंग्वेज इज़ ए कलेक्शन ऑफ वर्ड्स मैंने कहा था लैंग्वेज इज़ ए कलेक्शन ऑफ साउंड्स और दीज साउंड्स आर हियर। So language basically is a collection of sounds, okay? And these sounds are produced with the help of these letters, okay? We put together these letters, we make a sound, okay? Like for example, this bu is a sound, fa is a sound, okay? अब उर्दू सिंधी के अंदर भी हम ये साउंड कैसे बनाते हैं हम लेटर को मिलाते हैं लेकिन लेटर के साथ साथ हम एक और चीज़ को मिलाते हैं जो डायाक्रिटिक मार्क्स है। डायाक्रिटिक मार्क्स से मुराद है ज़ेर ज़बर पेश जो हम देते हैं ये दीज आर कॉल्ड डायाक्रिटिक मार्क्स। ओके तो इनकी मदद से आप साउंड बनाते हैं जिस तरह आप बोलते हैं ना आप देखिए अल मद आ ये एक साउंड है आ इसमें एक लेटर यूज़ हुआ है एक डायाक्रिटिक मार्क यूज़ हुआ है। ये बा इसमें दोनों लेटर हैं इसमें कोई डायाक्रिटिक मार्क नहीं है बे और अलिफ को मिलाकर हमने बा बनाया है। दिस इज़ ए जू जीम वाव पेश जू इसमें आप देखेंगे तो इसमें हमने दो लेटर और एक पेश को मिलाकर हमने जो है वो बनाया है सॉरी डायाक्रिटिक मार्क्स को मिलाकर बनाया। तो अंग्रेजी सॉरी उर्दू सिंधी अरेबिक के अंदर जो साउंड बनते हैं वो इन लेटर्स और डायाक्रिटिक मार्क्स को मिलाकर हम लेटर हम जो है साउंड बनाते हैं। अब अंग्रेजी में जैसा कि कोई ज़ेर ज़बर पेश का तसव्वुर नहीं है तो अंग्रेजी में जो ये साउंड बनते हैं वो किसकी मदद से बनते हैं वो हम बनाते हैं वॉयल्स और कॉन्सोनेंट्स की मदद से। अब देखिए इसमें ब्यू इसमें वो कॉन्सोनेंट्स भी है वॉयल्स भी है ऊपर ये फा फा का जो ये है फाद इसमें आपके पास फेयर एक एफ कॉन्सोनेंट है ए वॉयल है। तो अंग्रेजी में जो भी साउंड बनते हैं वो साउंड किससे बनते हैं कॉन्सोनेंट और वॉयल्स की कॉम्बिनेशन से साउंड बनाए जाते हैं। और इसमें एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है जो देखें अब बहुत से साथी के इसमें मिसअंडरस्टैंड करते हैं जब हमारे पास वायल की साउंड आती है तो हम समझते हैं कि जीना का वायल हम सिर्फ उसे समझते हैं कि जिससे ए ई आई ओ यू ये पांच लेटर को हम साउंड जो है ना वायल समझते हैं। इस चीज़ को प्लीज़ क्लियर रखें कि ये पाँच लेटर की हम नहीं बात करें हम इन पाँच साउंड की बात करें। साउंड कौन सा A, E, I, O, U फिर आगे चल के आप वो सेमी वायल्स के या इस तरह के कंसेप्ट में होते हैं। तो अब इसको मैं थोड़ा यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि मिसाल के तौर पे ये देखें जब हम अब अगर आप इसको देखें तो अब देखिए स्काई स्काई जो है इसमें कोई आप कहेंगे सर वायल तो है नहीं नहीं इसमें देखें वायल से साउंड क्या आ रही है ए स्काई
ए, ए जो हमारे जो साउंड है, जो पांच वायल साउंड है, ए ई आई ओ यू, उन पांच साउंड्स में जो नहीं ये मौजूद है। बाए, यहाँ पे वाई से साउंड क्या आ रही है, ए। फ्लाई, यहाँ पे जो है ना साउंड क्या आ रही है, ए। फ्लाई ए, ओके। इसी तरीके से आप देखें मैरी, मैरी, अब यहाँ पे वाई है लेकिन वाई से साउंड क्या आ रही है, ई ई ई, मैरी ई ई ई। यही वाई यहाँ पे ए साउंड प्रोड्यूस कर रहा था, ये वाई यहाँ पे ई साउंड प्रोड्यूस कर रहा था। तो ये ए ई ये क्या है, वाइल साउंड है। देखें लेटर से हमारा कनेक्शन नहीं है, लेकिन कोई भी लेटर ये पांच साउंड प्रोड्यूस करेगा तो वो वाइल बन जाता है ना। इस तरीके से है फी, फी यहाँ पे देखें ये वाई क्या साउंड बन रहा है, का जो ना ई का साउंड बना रहा है, तो ये जो साउंड बन रहे हैं ये वाइल साउंड बनते हैं। इस तरीके से जो ना ये वर्ड्स जो मिलते हैं, तो लेटर मिलकर सिलेबल बनाते हैं। अंग्रेजी में सिलेबल कॉन्सोनेंट और वॉयल की कॉम्बिनेशन है, जिस तरह ब्यू या फा फा, अब ये एक सेफ साउंड है, द दूसरा साउंड है, इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा, फादर या ब्यूटिफुल फादर। अच्छा अब एक बात नोट करें, जब हम वर्ड में आते हैं तो वर्ड के पास एक मीनिंग होती है, लेटर के पास कोई अपनी मीनिंग नहीं थी, सिलेबल के पास कोई अपनी मीनिंग नहीं थी, लेकिन जब वर्ड में आते हैं तो वर्ड के पास मीनिंग है। अब हम सिमेंटिक्स के लेवल पे आ गए। अब अगर लैंग्वेज सीखनी है, हम सबको लेटर्स आते हैं, सिलेबल बनाना भी हमने सीख लिया। नाउ वी आर मूविंग टू दिस सिचुएशंस ऑफ वर्ड्स एंड सेंटेंस। वर्ड्स में हमें क्या होता है कि वर्ड्स के पास मीनिंग होती है, और जब वर्ड्स इकट्ठे होते हैं तो सेंटेंस बनते हैं। सेंटेंस के पास क्या होता है, सेंस होता है। अब सेंटेंस की डेफिनेशन में भी बहुत ज़्यादा जो है ना, वो अक्सर हम पढ़ते हैं कि जी सेंटेंस इज अ कलेक्शन ऑफ वर्ड्स विच इज गॉट अ मीनिंग। देखिए मीनिंग का ताल्लुक सेंटेंस के साथ नहीं होता, मीनिंग का ताल्लुक वर्ड के साथ होता है। मीनिंग वर्ड की होती है, सेंटेंस की नहीं होती। सेंटेंस में एक सेंस होता है, एक कोई मफहूम कोई मतलब हो, दैट इज कॉल्ड सेंस। ओके, सेंटेंस शुड हैव अ सेंस। अब अगर मैं कहूँ कि पापा फोन दरवाज़ा कंप्यूटर उठाकर अंदर बाहर, इसमें मैंने तमाम वर्ड्स यूज़ किए हैं और इन तमाम वर्ड्स का मतलब आप सबको आता है, लेकिन इससे कोई मैसेज कम्युनिकेट नहीं हो रहा। क्यों, इसको हम सेंटेंस नहीं कह सकते। पापा फोन दरवाज़ा कंप्यूटर उठाकर अंदर बाहर, ये सेंटेंस नहीं बन रहा। क्यों, क्योंकि इसके अंदर कोई सेंस नहीं है, कोई मालूमात नहीं है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो मीनिंग है, पापा की मीनिंग है, कंप्यूटर की मीनिंग है, अंदर की मीनिंग है, बाहर की मीनिंग है, उठाकर की मीनिंग है, बट दिस इज नॉट ए सेंटेंस। व्हाई, बिकॉज इट डजंट हैव अ सेंस। इसके बरक्स अगर आप देखें कि अगर मैं कहूँ कि पापा ने फ़ोन किया है जो दरवाजे पर कंप्यूटर पड़ा है उठाकर अंदर रख दें, दिस इज अ सेंटेंस। बट पापा फोन दरवाज़ा कंप्यूटर अंदर बाहर उठाकर, दिस इज नॉट ए सेंटेंस। ओके, तो देखें जब तक एक सेंटेंस होता है उसके पास एक कंप्लीट सेंस होता है और वर्ड्स के पास मीनिंग होती है। आपको प्रॉब्लम कब आती है लैंग्वेज के अंदर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, प्लीज़ इसको नोट कीजिएगा। आपको लैंग्वेज में प्रॉब्लम दो लेयर पर आती है। पहली आपकी आती है वर्ड्स पे, जब आपको सिर्फ वर्ड्स का पता नहीं हो, सिमेंटिक्स का पता ना हो, तो आप कन्फ्यूज होते हैं। कैसे, अगर मैं कहूँ जी मैंने घर में हु पाला है, तो अब आप कहेंगे हु क्या है सर, हु क्या, मैंने कहा हु है सर, क्या है मतलब, आपका मतलब है कबूतर, नो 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 कबूतर ना, हु। अब देखिए आपको हु समझ में नहीं आ रहा कि हु क्या है, तो आपकी आपको ये तो कोई सेंस तो आ रहा है कि किसी चीज़ को घर में पाला जा रहा है, लेकिन क्या है हु क्या है। अब देखो एक वर्ड का मतलब नहीं आता है तो कम्युनिकेशन रुका। वैसे हु कोई चीज़ नहीं है, मैंने जस्ट आपको समझाने की एक मिसाल दी थी। तो जब आपको कोई वर्ड नहीं आता हो तो वो आपके लिए एक हु बन जाता है और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो वर्ड की सेंटेंस के अंदर ये अहमियत होती है। अब कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिस पे आप उसको थोड़ा बहुत गैस कर ले, लेकिन अगर कोई कह दे कि ही इज़ अ वेरी इंसिडियस पर्सन, अब देखिए यहाँ पे पूरी सेंटेंस का जो मफहूम है वो एक वर्ड पे इंसिडियस पे मो है। अब इंसिडियस आपको नहीं आता तो आपका पूरा कम्युनिकेशन रुक गया और ये पूरा सेंटेंस आपके लिए अजनबी बनकर खड़ा हो गया। तो वर्ड्स सिमेंटिक्स पे मैंने क्यों जोर भरा था, बिकॉज दैट विल हेल्प यू टू इम्प्रूव योर लैंग्वेज। ओके, देन
कि व्हेन यू कम टू सेंटेंस, ओके, सेंटेंस के पास अपना एक सेंस होता है और वो अपना एक जो है ना वो मीनिंग देता है, मफहम देता है जो है ना। उसके बाद हम आते हैं पैराग्राफ में। पैराग्राफ क्या होता है? पैराग्राफ इज़ ए कलेक्शन ऑफ ए सेंटेंस। इसमें सेंटेंस होते हैं लेकिन दैट इज़ बेस्ड ऑन वन आइडिया। पैराग्राफ टॉक्स अबाउट वन आइडिया, एक कंप्लीट आइडिया पे बात करता है। अब इसमें आइडिया से हमारी मुराद क्या है? देखिए, सेंटेंस के अंदर एक थॉट था, थॉट मिलकर एक आइडिया बनाता है। पैराग्राफ की हमें कब ज़रूरत पड़ती है? जब आप किसी भी, जब आप ऐसे वगैरह लिखते हैं तो आप जब एक आइडिया को पिक करते हैं तो उस मिसाल के तौर पे आप अल्लामा इकबाल पे अगर ऐसे लिख रहे हैं तो अल्लामा इकबाल का अगर एक पैराग्राफ उस ऐसे के इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ के बाद अगर एक पैराग्राफ उसकी बॉडी में एजुकेशन के बारे में है तो उस पूरे एक पैराग्राफ के अंदर आपने एजुकेशन का जिक्र करना है। प्राइमरी से लेकर पीएचडी तक जो कुछ भी कहना है वो उस पैराग्राफ में कहना है। वो जो पैराग्राफ होगा हम कहेंगे इस पैराग्राफ का कंट्रोलिंग जो आइडिया है वो एजुकेशन है। फिर अगर दूसरा पैराग्राफ आपने अल्लामा इकबाल की पोइट्री पे लिखना है ना तो पोइट्री के अंदर पॉलिटिक्स को नहीं डालेंगे। देखें, इस पैराग्राफ का कंट्रोलिंग आइडिया क्या है? पोइट्री। तो वो पूरा पैराग्राफ आपने पोइट्री के बारे में लिखना है। फिर अगर आप थर्ड पैराग्राफ पे जा रहे हैं तो वो आपका अगर पैराग्राफ जो है ना वो पॉलिटिक्स के बारे में है, अल्लामा इकबाल का रोल इन पॉलिटिक्स क्या है, तो उस पूरे पैराग्राफ के अंदर जो है ना आपने सिर्फ पॉलिटिक्स पे बात करनी है। पॉलिटिक्स के पैराग्राफ के अंदर पोइट्री नहीं आएगी, पोइट्री के पैराग्राफ के अंदर एजुकेशन डिस्कस नहीं होगी। देखिए, हर पैराग्राफ का एक अपना कंट्रोलिंग आइडिया होता है। आप कंप्यूटर पे ऐसे लिख रहे हैं, आपने एक पैराग्राफ अगर पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर को डिस्कस करना है तो यहाँ पे आपने यूसेस ऑफ कंप्यूटर को नहीं डिस्कस करना कि कंप्यूटर इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। ये पूरा पैराग्राफ आपने बात करनी है वेयर पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर। फिर जब दूसरे में जब आप यूसेस ऑफ एप्लीकेशन देख रहे हैं तो उस पूरे पैराग्राफ के अंदर आपने सिर्फ यूसेस का जिक्र करना है। लेकिन जब आप पार्ट ऑफ, मिसाल के तौर पे पार्ट ऑफ पैराग्राफ लिख चुके हैं और जब आप यूसेस ऑफ कंप्यूटर्स लिख रहे हैं, यूसेस लिखते लिखते आपको याद आए कि यार मैंने सीपीयू का तो जिक्र ही नहीं किया जो कंप्यूटर का माइंड होता है, ये क्या बात हुई, चलो अब मैं यहाँ लिख दूँ, नहीं प्लीज़ अब नहीं लिखा जाएगा, उसका आइडिया ऊपर था और वो वहाँ पर गुजर चुका है। अब अगर आपने यूसेस ऑफ कंप्यूटर लिखते लिखते उसके पार्ट्स का जिक्र कर दिया तो आपने अपने आइडिया की यूनिटी को तोड़ दिया। जब आइडिया की यूनिटी टूट गई तो फिर आपका पूरा पैराग्राफ गलत, पूरा ऐसे ज़ीरो की तरफ चला जाएगा। और यही कारण है कि हमारे जो साथी इवन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में भी जाते हैं तो वो फिर ऐसे में बहुत ज़्यादा मार खाते हैं। उसमें मेन चीज़ ये होती है कि वो उस अपनी यूनिटी को मेनटेन नहीं करते और वहाँ से वो डिविएट होते हैं। तो ये जो एरियाज़ हैं, जब हम ऐसे राइटिंग पे पहुँचेंगे तो हम उसको भी डिस्कस करेंगे, हाउ टू डेवलप दिस ऐसे राइटिंग, ओके, एंड हाउ टू डेवलप दिस पैराग्राफ, ओके। तो सो लैंग्वेज बिगिंस विद अ लेटर, देन वी कम टू सिलेबल, देन वी कम टू वर्स, एंड आफ्टर दिस वर्स वी कम टू सेंटेंस। वर्ड्स के पास मीनिंग होती है, सेंटेंस के पास सेंस होता है, सेंटेंस मिलकर जो है वो पैराग्राफ बनाता है, पैराग्राफ के बाद एक आइडिया होता है और आइडिया मिलकर जो है ऐसे बनाता है जिसके पास एक टॉपिक होता है। सो दिस इज हाउ लैंग्वेज मूव्स फॉरवर्ड, ओके। सो अब हमने करना क्या है, अब आप सब लेटर और सिलेबल ये तो हम सब जानते हैं, अब हम आगे इस वर्ड्स पे ना, इस वर्ड्स पे खड़े हैं। तो इस वर्ड्स को कैरी फॉरवर्ड करने के लिए अब हम जाएंगे जो वर्ड्स, इन्हीं वर्ड्स को हमने कह दिया कि वर्ड्स क्लासेस, इन्हीं वर्ड्स की हमने क्लासेस बना डाली। अब इनको हम जो आप पार्ट्स ऑफ स्पीच कहें या वर्ड्स की क्लासेस कहें, हमने इनको यहाँ पे तकसीम किया और हम इसको आगे जो ना यहाँ से जन चलाएंगे। तो अब जो नेक्स्ट, अब हम सेंटेंस की तरफ जो जा रहे हैं तो इन्हीं वर्ड्स को हम क्लासेस में तकसीम करके डिस्कस करेंगे कि हर वर्ड्स की अपनी क्लास क्या है और वो किस तरीके से काम करती है, उसका फंक्शन क्या है। तो हमने वर्ड्स को क्लासीफाई किया, तो जिसको आमतौर पे पार्ट्स ऑफ स्पीच कहा जाता है, वी कॉल देम वर्ड क्लासेस। हमने वर्ड्स की क्लासेस बनाई ताकि उसको किस तरीके से हम जो है ना वो डिस्कस करेंगे। अब नेक्स्ट सेशन के में हम जाएंगे इस की तरफ के लैंग्वेज के इस कंपोनेंट से हम आगे जाएंगे, फिर वर्ड क्लासेस से होते हुए सेंटेंस पे, पैराग्राफ है और ऐसे में इस पूरी सिस्टम को हम एक सिस्टमेटिक तरीके के साथ वी वुड कंप्लीट ड्यूरिंग दिस कोर्स, ओके। इस कोर्स के दौरान हम इसको कवर करेंगे। नाउ लेट अस गो टू योर लिसनिंग सेशन, ओके। नाउ दिस इज I have brought you this video for listening, okay?
you should enjoy this listening. We will move forward, okay, after this. So, it's finally happened. That thing you were afraid of. Something's come from overseas and taken your jobs. Made it unsafe to walk the streets. Kept you trapped in your home. A dirty disease. Your proud nation gone. But not me. Or me. Or me. Or me. No, you clap for me now. You cheer as I toil. Bringing food to your family. Bringing food from your soil. Propping up your hospitals. Not some foreign invader. A devoted rival. Teacher. Lifesaver. Don't say go home. Don't say not here. You know how it feels for home to be a prison. You know how it feels to live in fear. So you clap for me now. All this love you are bringing. But don't forget when it's no longer quiet. Don't forget when you can no longer hear the birds singing. Or see clear waters that I cross for you. To make lives filled with peace. And bring peace to your life too. Come, all you Gretas. You Milanas. You immigrants. See what we have learned. It only takes the smallest thing. To change the world. Now, basically, you clap for me. This is a Darren Samt, is a poet of this piece. Okay, Darren Samt ki ye badi mashahoor jo hai wo jo clip aajkal viral hui. Jab ye jo hi isko inhone switch kiya aur ye bahut zyada mashahoor hui, viral hui. Isi ko hi maine aapke listening sessions ke liye rakha. Darren Samt ki ye poem ke you clap for me now ye un logon ke liye likhi gayi hai ke jab ye log बैरूनी ममालिक के लोग जो यूके में रहते हैं तो आम तौर पे उनको कहा जाता है कि आपने हमारी यहाँ पे जॉब्स पे कब्ज़ा कर लिया, आप ये हमारे हमें आप इन्वेडर्स हैं, आपने हमारे मुल्क पे कब्ज़ा किया हुआ है एसेट्रा. तो ये जो ब्लू कॉलर जॉब करने वाले, लो कॉलर जॉब करने वाले लोग जो दूसरे ममालिक से वहाँ जाकर काम करते, उनको ग्रेट ब्रिटेन वाले जिस तरीके से जो है ना वो इग्नोर करते थे या डिस्क्रिमिनेट करते थे, तो डेरिन सिंथ ने इस मौके का फ़ायदा उठाकर बोला कि आज जब आप अपने घरों में कह दें यही वो लोग हैं जो आपके लिए काम कर रहे हैं, आपके लिए मदद कर रहे हैं, तो आप ये याद रखें जब आप इस कैद से बाहर आएंगे, COVID-19 से बाहर आएंगे, तो इन लोगों को जहन में रखिएगा कि ये लोग ही थे जिन्होंने आपकी ज़िंदगी में काम किया था और आपके लिए काम किया था. तो जब आप खुश होते हैं तो आप ये चीज़ भूल जाते हैं. सो इट इज़ फाइनली हैपेंड. अच्छा, तो ये फिर अल्टीमेटली हो गया. द थिंग्स यू आर अफ्रेड ऑफ, वही चीज़ जिसका आपको डर होता था. सम थिंग्स इज कम फ्रॉम द ओवरसीज, आप हमेशा कहते थे बाहर से कोई चीज़ आएगी या आ चुकी है, और वो चीज़ आ चुकी है ये COVID-19 की शक्ल में. एंड टेक्स योर जॉब्स, ओके, और कहते हैं कि वो आपकी जॉब जन लेकर चले गए. लेकिन आज यकीन माने कि अगर किसी भी बंदे को इसी सूरत हाल में कहा जाए कि आप जाकर जॉब करें तो वो अपनी ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करेगा और वो कभी जॉब करने के लिए जन राजी नहीं होगा. सो एंड टेकन योर जॉब्स, ओके, made it unsafe to walk the streets, okay, और आज आपका गलियों में चलना वो बहुत ज़्यादा सेफ नहीं रहा. made it unsafe, आज वो सेफ नहीं है to walk the streets, गलियों में चलना. kept you trapped in your home, और उस चीज़ ने आपको घर के अंदर trapped, कोई चीज़ जब जाल में फंस जाती है तो trap हो जाती है, आप घरों में trap हो चुके हैं, आप घरों में कैद होकर रह गए. a dirty disease, एक गंदी बीमारी है. your proud nation gone,
आपकी वो कौम जिस पे आपको इतना फख्र होता था, आप बड़ी बड़ी बातें करते थे, वो चली गई, इट्स गॉन ओके, योर प्राउड नेशन इज़ गॉन ओके, बट नॉट मी, लेकिन मैं तो नहीं गया, वो बंदे ओवरसीज जो आज उनके लिए काम करे, वो कह रहे मगर मैं तो नहीं गया, ओ मी, मैं भी नहीं गया, ओ मी, मैं भी नहीं गया, ओ मी, मैं भी नहीं गया। ये वो लोग हैं जो मुख्तलिफ कौम के रिप्रेजेंटेटिव हैं, ओ मी, ओ मी, ओ मी से मुराद है कि मुख्तलिफ कौमों कौम के बंदे बाशिंदे जो यूके में काम करें, जॉब करें, और उनके लिए यू नाउ नो यू क्लैप फॉर मी नाउ, अभी आप मेरे लिए तालियां बजाते हो कि ये डॉक्टर्स हैं मेरे लिए काम करें, तो अभी आप हमारे लिए मेरे लिए तालियां बजाते हो, यू चीयर एज आई ट्रायल, आप खुश होते हो, खुशी मनाते हो एज आई ट्रायल, जब मैं मेहनत करता हूँ, मजदूरी करता हूँ, तो आप खुश होते हो, आप जो है ना वो तालियां बजाते हो, ब्रिंगिंग फूड फॉर योर फैमिली, मैं जब आपके लिए खाना लाता हूँ आपकी फैमिली के लिए, ब्रिंगिंग फूड फ्रॉम योर सॉइल, और जब मैं आपके ज़मीन पे आपके लिए खाना लाता हूँ, फ्रॉम योर सॉइल, आपकी ज़मीन से आपके लिए खाना लाता हूँ, प्रॉपिंग अप योर हॉस्पिटल्स, प्रॉप अप होते हैं कि किसी चीज़ को सपोर्ट करते रहना ताकि वो चीज़ जो है ना वो गिर ना जाए, वो चीज़ रुक ना जाए, वो चीज़ तबाह ना हो जाए, तो यहाँ पे हॉस्पिटल्स को प्रॉप अप करने से मुराद ये कि हॉस्पिटल्स में काम करते रहना ताकि हॉस्पिटल्स मुकम्मल कोलैप्स ना हो जाए और मरीजों की मदद करना छोड़ दें या बंद कर दें, तो अभी हम आपकी हॉस्पिटल्स को प्रॉप अप कर रहे हैं, वी आर प्रॉपिंग अप योर हॉस्पिटल्स, वी आर सपोर्टिंग देम एंड सो दैट दे कीप प्रोवाइडिंग ट्रीटमेंट टू पेशेंट्स, ओके, नॉट सम फॉरेन इन्वेडर्स, ओके, अब हम जो है ना फॉरेन इन्वेडर्स नहीं है, वी आर एम्बुलेंस ड्राइवर, हम इन्वेडर होता है जो बाहर से हमला करने वाला होता है, हम कोई नहीं, हम तो एम्बुलेंस ड्राइवर हैं, हम आपकी एम्बुलेंस चला रहे हैं, आपकी ज़िंदगी बचा रहे हैं, मास्क मेकर्स, हम मास्क बना रहे हैं, आपकी ज़िंदगी बचा रहे हैं, लाइफ सेवर्स, ओके, डोंट से गो होम, अब ये ना कहा करो कि घर जाओ, क्योंकि वो यूके वाले इन लोगों को कहते थे कि तुम अपने घर जाओ, यहाँ क्या करने आओ, यहाँ आपने हमारी नौकरी पे जॉब पे कब्जा किया, डोंट से गो होम, डोंट से नॉट हेयर, और ये भी ना कहना कि अब यहाँ से चले जाओ, यहाँ क्यों हो, यहाँ क्यों, किस लिए आए हो, डोंट से नॉट हेयर, ओके, यू नो हाउ इट फील्स फॉर होम टू बी अ प्रिजन, आपको महसूस हो गया होगा कि घर में जब बंदा कैद होता है तो कैसे महसूस होता है, और वो भी इस तरह उसी मुल्क के अंदर जो ना कैदी थे जो जब उनके साथ इस तरीके से ट्रीट किया जाता है, यू नो हाउ इट फील्स टू लिव इन फियर, आपको अब एहसास हो गया होगा कि कितना मुश्किल होता है खौफ में ज़िंदगी गुजारना, तो आम सूरत हाल में जब आप इन बंदों को डराते हैं धमकाते हैं तो वो किस तरह खौफ में ज़िंदगी गुजारते हैं, आम सिचुएशन में जब यूके वालों को कहा जा रहा है कि जब आप इन लोगों को जो तंग करते हो तो उनके लिए घर प्रिजन की तरह होता है, सो यू कैन क्लैप फॉर मी नाउ, अभी तो आप मेरे लिए तालियां बजा रहे हो, ऑल दिस लव यू आर बेयर ब्रिंगिंग, अभी जितना भी आप ये मोहब्बत में हमारे लिए ला रहे हो, बट डोंट फॉरगेट व्हेन इट इज़ नो लॉन्गर क्वाइट, लेकिन याद रखिएगा इसको भूलना चाहिएगा, जब फिर दोबारा जो है ये खामोशी टूट जाए, दोबारा ज़िंदगी में हसल बसल शुरू हो जाए, दोबारा ज़िंदगी का वो हंगामा बबा हो जाए, दोबारा ज़िंदगी की वो जो है चहल पहल शुरू हो जाए, तो फिर ये भूलना चाहिएगा, डोंट फॉरगेट व्हेन यू कैन नो लॉन्गर हेयर द बर्ड सिंगिंग, और जब अब जब आप को दोबारा, क्योंकि इस टाइम वहाँ पे मुकम्मल सन्नाटा है ना यूरोप के अंदर, कोई नहीं है तो क्या सुनाई देता है, परिंदों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, जब दोबारा ज़िंदगी की रील पिल शुरू हो जाएगी तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि वहाँ पे कितना शोर और कमोशन और नॉइज़ एंड हसल एंड बसल ये शुरू हो जाएगा, डोंट फॉरगेट व्हेन यू कैन नो लॉन्गर हेयर द बर्ड सिंगिंग, ओके, और सीक क्लियर वाटर्स, ओके, और जब आप ये जो है साफ पानी जो है देखना शुरू कर दें, दैट आई क्रॉस फॉर यू, ये वो पानी जहाँ जो क्रॉस करके, ये जो समंदर, सात समंदर क्रॉस करके ओवरसीज हम आए टू मेक लाइव्स फिल्ड विद पीस, ओके, हम यहाँ ज़िंदगी में सुकून लाने आए थे, पीस लाने आए थे, एंड ब्रिंग पीस टू योर लाइफ टू, और अपनी ज़िंदगी के साथ आपकी ज़िंदगी के लिए भी अमल लाए थे, कम ऑल यू ग्रेट अस, आप सब आ जाओ। अच्छा, यहाँ पे इसने दो जो ना ये, इसे हम शायरी के अंदर कोई राइटर्स जो ना एलुयन यूज़ करता है, ये एलुयन ये होती है कोई तारीखी रेफरेंस होता है जिसको समझने के लिए हमें उसके बैकग्राउंड में जाना पड़ता है। इसने ग्रेटास की बात की है, ग्रेटास वो लड़की है, ये 5 साल मलाला से छोटी है, और ये लड़की स्वीडन के पार्लियामेंट के सामने जो है ना वो एहतजाज पे बैठी थी, और इसने कहा था कि आप एनवायरनमेंट को जो तबाह कर रहे हो, ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रही है, इसके खिलाफ ये छोटी सी लड़की जो है ना वो खड़ी हो गई, और इसने जो है एनवायरनमेंट को बचाने के लिए तहरीक चलाई, और ये छोटी सी लड़की उस पार्लियामेंट के स्वीडन पार्लियामेंट के
आगे जो है ना वो भूख हड़ताल पे बैठी और उसके बाद पूरी दुनिया को इस में इसको पजीराई मिली, इसको तवज्जो मिली। और 2019 और 20 में ये लड़की जो है वो भी अपना नोबेल प्राइज़ के लिए जो है इसको मखसूस भी किया गया था, इसका नाम डाला गया था लेकिन इसको अवार्ड नहीं हुआ। तो ये नामिनी ज़रूर रही थी। तो ग्रेटास जो है इससे मुराद यहाँ पे ग्रेटा वो लड़की है। कम ऑल यू ग्रेटास एंड यू मलालास, मलाला पाकिस्तान की लड़की है। अब ये पाकिस्तान का रेफरेंस है, हमारे लिए फ़ख्र की बात है जो इसने इसको यहाँ पे रेफ़र किया है। मलाला जो है वो लड़की जो फीमेल एजुकेशन के लिए खड़ी हुई जो है ना वो नदरन एरियाज पाकिस्तान के नदरन कबायली एरिया में, और इसको फिर जो है ना नोबेल प्राइज़ भी दिया गया। तो ये ग्रेटास एंड यू मलालास एंड ग्रेटास यू इमिग्रेंट्स, ओके सी वाट वी हैव लर्न, ओके देखो हमने क्या सीखा है। इट ओनली टेक्स द स्मॉलेस्ट थिंग टू चेंज द वर्ल्ड, देखो एक छोटी सी दुनिया पूरी, स्मॉलेस्ट थिंग, छोटी सी दुनिया जो होती है वो पूरी दुनिया को तब्दील कर सकती है। तो ये अगर एक छोटा सा वायरस पूरी दुनिया को तब्दील कर सकता है तो आप ये क्यों भूल बैठे हो कि जो लोग आपके पास आए दे कांट चेंज योर्स, ओके। सो दिस इज हाउ वी विल मूव फॉरवर्ड, ओके। नाउ वी विल गो फॉर द सेकेंड लिसनिंग ऑफ दिस सॉन्ग, ओके। एंड दिस इज सेकेंड क्लिप, ओके। यू विल बी हैविंग डबल इनपुट ऑफ दिस वर्स एज वेल एज दिस साउंड एज वेल, ओके। सो अब आपको डबल इनपुट होगी। डबल इनपुट से मुराद ये है कि आपके पास So it's finally happened. That thing you were afraid of. Something's come from overseas and taken your jobs. Made it unsafe to walk the streets. Kept you trapped in your home. A dirty disease. Your proud nation gone. But not me. Or me. Or me. Or me. No, you clap for me now. You cheer as I toil. Bringing food to your family. Bringing food from your soil. Propping up your hospitals. Not some foreign invader. A devoted rival. Teacher. Lifesaver. Don't say go home. Don't say not here. You know how it feels for home to be a prison. You know how it feels to live in fear. So you clap for me now. All this love you are bringing. But don't forget when it's no longer quiet. Don't forget when you can no longer hear the birds singing. Or see clear waters that I cross for you. To make lives filled with peace. And bring peace to your life too. Come, all you Gretas. You Malalas. You immigrants. See what we have learned. It only takes the smallest thing to change the world. So this now see, this is only listening, okay, and listening and reading as well, okay. In the first it was only listening session and also involved a double input. Then there was a listening and a reading, okay. So there was a double input and you were doing also two things, okay. आप इसको पढ़ भी रहे थे और साथ साथ सुन भी रहे थे, तो हमने दो स्किल्स को डायरेक्ट इन्वॉल्व किया था, लिसनिंग एंड रीडिंग, इन आर्डर टू गिव यू टू एनहेंस योर इनपुट, ओके, एंड टू मूव फॉरवर्ड, ओके। सो वेल नाउ इट इज़ टाइम टू लास्ट सेगमेंट ऑफ क्लैश वुड बी सेवन सीक्रेट्स ऑफ दिस लैंग्वेज, ओके। एंड इन दिस सेवन सीक्रेट we have already covered these seven secrets of language, okay. And in seven secrets we turn that always learn phrases, not individual words, okay. Second was that never again study grammar rules, don't get stuck to these grammar rules, and just start using your language, okay. Short sentences, short phrases, reading, writing, and then move with, learn with your ears, not with your eyes. It means just focus on your listening. Not only reading, listening is more important. Listen a lot, mm-hmm. And then learn deeply, okay. Don't rush towards learning, okay. Not every day learning new word, and forgetting the previous sessions, okay. Learn deeply, okay. Repetition is the mother of skills, okay. The more you repeat, the better you understand, okay. So this was, and I use the point of view stories, okay. That's what we would also use point of view stories to learn grammar, to noun and to verb and etc. We would be using these point of view stories as well. And then today's thing was that only use authentic or real material, okay.
That's very important, okay? It's very simple, but very powerful, effective, and useful, okay? It will help you to improve your language, okay? Get rid of boring, horrible grammar textbooks, okay? अब क्या कह रहे हैं ओके ये सिंपल है लेकिन बड़ा पावरफुल और इफेक्टिव है और यूजफुल है. इट विल हेल्प यू टू इम्प्रूव योर लैंग्वेज. इससे आपकी लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आएगी. गेट रिड ऑफ से मुराद है जान छुड़ाना. बोरिंग हॉरिबल ग्रामर टेक्स्ट बुक, ये जो टेक्स्ट बुक हैं जो बोरिंग हैं हॉरिबल हैं इनसे आप निजात पाएँ. फाइंड इंटरेस्टिंग अथेंटिक एंड रियल इंग्लिश लैंग्वेज मटीरियल. आप वो मटेरियल सीखें वो यूज़ करें जो रियल लैंग्वेज मटेरियल हो जिससे आपके रियल लैंग्वेज इंप्रूवमेंट हो. ये खाली जो ना ग्रामर के बुक पढ़ने से योर लैंग्वेज वुड नॉट इम्प्रूव एंड यू विल नॉट ओके. सो मटेरियल शुड बी रियल क्लोज टू डेली लाइफ. आप वो मटेरियल हो जो रियल हो दैट मस्ट बी कनेक्टेड टू रियल लाइफ रियल स्टोरीज मूवीज वीडियोज एक्सेट्रा. एंड मटेरियल शुड बी सिंपल ओके. आप उससे मुश्किल मटेरियल ना ले आएँ एंड इट बी सिंपल ओके. Should be simple like that thing, okay? So please let us move to this sixth rule. Ready? Hi, it's AJ, and it's time for rule number 5. Now, rule 5 is one of my favorites. You'll remember way back in rule number 2, that I told you, do not study grammar rules. I told you to get rid of your grammar textbooks. Hi, it's AJ, and welcome to rule number 6. Rule number 6 is simple, but very, very important and very, very effective. In fact, you'll have noticed that all of these rules are simple, but they're very powerful. In fact, individually, they're very powerful. Just using one of these rules can improve your English speaking a lot. But the real power comes when you use all 7 of them to totally change the way you learn English. So what's number 6? Number 6 is this. Only use authentic, real English materials. What does that mean? Well, put another way, don't use textbooks. I talked about this already when I was talking about throwing away your grammar books. But really, you need to throw away all of your textbooks. All of them. Get rid of them. They're horrible. They're boring. You know they're boring. They're useless. You know, get rid of all the grammar textbooks, all those with the little fake, you know, conversations in them and all the nice little graphics and pictures they put in to try to make them seem interesting when in fact it's really boring. Because what do those textbooks really have? They got a bunch of fake conversations with boring actors reading them. And then they have a bunch of little boring activities and drills that are supposed to help you improve your communication. It's all bad. It's not going to help you. What you need to do instead is use only authentic, real English materials. What does that mean? Well, when I say real, here's what I mean. I mean, the best materials are the ones that are for native speakers. In other words, books and audios and videos that are made for Canadians, Americans, British people, Australians. They're not made for foreigners learning English. They're made for the people actually living in those countries. That's a real, authentic material, book, CD, video, whatever. You can also use materials that are very, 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 very similar or very, very close to real materials. For example, there are some really good books out there, storybooks, that They're about real stories, you know, written about, you know, like little novels, little short novels, but they're using a little bit simpler English so that people who are learning English can understand them a little. So well, when this sixth rule is going to teach you simply that you use a material that's real, that's scientific, and that's very close connected with your daily course of life, okay?
You know, why did I choose this poem? Okay, that's connected with our life. Okay, that is of we people. Even our people who are working overseas, okay, mm-hmm. the discriminations and the othering and the profiling, they feel there, okay, they face there. Then sometimes verbal abuse, even sometimes physical abuse, they face there. Mm-hmm. So if the material that touches your heart, okay, that develops your interest, okay, you can just use this type of interesting material mm-hmm. to develop semantics of your students, and you can also choose it with the help of a simple explanations, okay? So you first time you read it, second time, three time, four time, five time, then you would see that. But one thing I must say that this is a poetic piece, so we cannot apply grammatical components here. But this was only to develop the interest, okay, at the initial level, okay, we can use these different ways to improve this language deliberations, okay. The issue is that hakikat masla ye hai ki hum students ko involve kare cheezon mein. Jab students involve hote hain tab wo phir aasta aasta usi ko use karna ya learn karna shuru kar deta hai. So through this involvement there comes the real solutions, okay. So I would end this session here. हम यहाँ पे जो है एंड पे आएंगे. अब नेक्स्ट सेशंस में आप इसी पीस पे आप अपना जो है वो जो क्रिटिकल एप्रिसिएशन है आप इस पे लिखें कि इस पोइम पे से आपने क्या महसूस किया, क्या सीखा, वो आपकी राइटिंग जो है समझे एक होमवर्क है. और आप गूगल क्लासरूम में जाएं, वहाँ पे जो टॉपिक है उसको आप जो है ना वो टॉपिक की जो एमएस वर्ड की फाइल है उसको आप डाउनलोड कर दें. वहाँ से पहला जो टॉपिक है वो इंट्रोडक्शन है, हाउ टू इंट्रोड्यूस, आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कैसे कराएंगे. तो नेक्स्ट में हम उसको कवर करेंगे, इंट्रोडक्शन को कवर करेंगे. वो इंट्रोडक्शन के जो ये फोल्डर है इसमें मैं चीज बता दूँ, इसमें ज़्यादा जो मेरा फोकस है वो सिमेंटिक्स पे है, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये टॉपिक से ज़्यादा जो है ना वो वोकैब सिमेंटिक्स बिल्डिंग के लिए डिज़ाइन किया गया है. तो उसमें हम हमारा जो मेजर जो फोकस रहेगा इसके थ्रू हम आप इस वोकैब को जो है ना यूज़ करेंगे. लेकिन असल में ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है. जब हम रियल फिजिकल क्लास में होते थे तो क्या होता था, जो क्लास में हम एक टॉपिक कवर करते थे अगले दिन हम ग्राउंड में उसमें एक घंटा जो हमारे स्पीकिंग सेशन होता था वहाँ पे हम इसको यूटिलाइज करते थे ताकि ये बच्चे वर्ड सिर्फ पढ़ते ना रहे, अपनी लैंग्वेज में प्रैक्टिस करें, उसका हमें रियल फ़ायदा होता था. लेकिन जैसा कि अभी हम यहाँ पे स्पीकिंग तो नहीं आप सबको करा सकते, वो आपने खुद करनी है, तो उसके लिए आपने खुद इस चीज़ के लिए अपना घर में या अपने अंदर सेल्फ कॉन्वर्सेशंस या टॉक सॉफ्टवेयर के थ्रू पैदा करनी है. बाकी जो है ना मेरा यहाँ से फोकस है कि उसके सिमेंटिक्स आपको मैं हेल्प करूँ. सो इस सूरताल में हम दूर हैं, अकेले हैं, लेकिन स्टिल वी कैन टॉक एंड वी कैन प्रैक्टिस एंड वी कैन लर्न. ओके, सो थैंक यू वेरी मच. मैं इस सेशन को यहाँ पे ख़त्म करूँगा. देखें ज़िंदगी जैसी भी हो, कितनी भी मुश्किल और पेचीदा क्यों ना हो, लेकिन इंसान के में वो हौसला है और हिम्मत है उसके साथ जो है ना वो जीने का. और ये जो हौसला होता है ना ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है बात है. मैं छोटा था, मैंने कहानी पढ़ी थी, उस कहानी का मतन ये था कि कहाँ एक गांव एक इलाके पे एक जो है ना वो चींटियाँ जो एंट्स होती हैं बड़ी जहरीली, उनका एक झुंड जो ना हमला करता है और वो पूरी चीज़ों को खाता हुआ तबाह करता हुआ चला जाता है. और लोग जो ना अपने आप को बचाते बचाते एक जगह पर आकर इकट्ठे होते हैं और आप सब चीज़ों को वो खा चुके हैं. और एक वो जगह है जो है ना वो दरिया के उस पार, वो जगह है जहाँ पर ये सब लोग आकर जो है ना वो बचे हैं, महफूज हुए हैं, जो इनके बचे हुए लोग हैं. अब वो जो है ना वो काफ़िला उनकी तरफ बढ़ता हुआ आ रहा है और ये लोग जो है ना, अब मसला ये है कि जो वो पुल है, जो वो बंद दिया हुआ है, अब उस बंद को वो अगर उन्होंने क्रॉस कर दिया तो ये इन सब को खा जाएंगी. अब उस बंद को तोड़ना है, उस बंद को तोड़ने के लिए कौन जाए, जो जाएगा उसको पता है कि उसको ये जो एंट्स हैं वो जहरीली खाकर ख़त्म कर देंगी. लेकिन उसमें एक बंदा जो उनका हीरो है वो आता है, वो जाता है और उस बंद को तोड़ता है. और तब तक जब उसको वो तोड़ चुका होता है, अभी थोड़ा रहता है, तब तक वहाँ पर वो एंट्स पहुँच चुकी होती हैं और वो उसको खाना शुरू कर देती हैं और वो तोड़ना शुरू कर देता है. और एक टाइम आता है जब वो बंद टूटता है और दरिया का पानी जो है ना वो जहरीली कीड़ियों को बहता हुआ लेकर चला जाता है और बाकी इंसान महफूज हो जाते हैं. इस टाइम हम सब ऐसे जो है ना वो सिचुएशंस में बैठे हैं. बंद तोड़ना है, बंद टूटेगा, हम तोड़ेंगे, मिलकर तोड़ेंगे, ज़िंदगी महफूज रहेगी, आप सब महफूज रहेंगे और हमने एक मरतबा दोबारा जो है ना वो ज़िंदगी के साथ हम कलाम होना है. तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा. अगेन आई विल मीट यू
डे आफ्टर टुमारो हमारा ये सेशन होता है हर दूसरे दिन होता है 4 से 5:30 तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा लव यू ऑल अल्लाह हाफिज़ बाय